نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب کو خوش آمدید. آج کا سبق لیسن نمبر 23 پیج حامد زننتو ہو چکا ہے. لیٹس سی کوسچن نمبر 15 ہے. غفارا کون سا ہے؟ جی سر اس سے تو ابو اس سے تھوڑا سا اوپر اور کوسچن 15 یہ 16 ہے. اب یہ آ گیا. یہ آ گیا جی سر. یہ 15 آ گیا تھا ابھی. یہ جی ایحقولی ان ادخل فی الامتحان. اچھا کیا میں رکھتا ہوں کیا کہیں گے اس کو حق رکھتا ہوں کہ میں امتحان میں داخل ہوں. نقول دخلتہ بغیر فی اذا کان المدخول مکانا ناف دخلت البیت دخلت المسجد دخلت السوق دخل الغرفة دخلت الغرفة ففي التنزيل ودخل جنته. تو اگر داخل ہونے والی جگہ ہے جس میں فزیکلی داخل ہوا جا سکتا ہے تو فی استعمال نہیں کریں گے ڈائریکٹ. ونقول دخلت فيه اذا لم يكن المدخول مكانا ناف دخلت في الاسلام دخلت في الامتحان وفي التنزيل ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. تو یہاں پر اگر کسی ایسی چیز میں داخل ہو رہے ہیں جو فزیکلی پاسبل نہیں ہے جیسے امتحان میں داخل ہونا جیسے اللہ کے دین میں داخل ہونا تو اس میں پھر ہمیں فی لگانا پڑے گا. وقد اجتمع امرانی فی قولی تعالی. تو دونوں اکٹھی چیزیں آئی ہیں ان آیات میں. فدخلی فی عبادی یعنی داخل ہو جاؤ میرے بندوں میں. آپ فزیکلی داخل تو آپ نہیں ہو سکتے نا, سو آپ ان میں شامل ہو جاؤ یعنی بی لائک دیم بی پارٹ آف دیم. ودخلی جنتی اور داخل ہو جاؤ نفس کو کہا جا رہا ہے کہ تو داخل ہو جائے میری جنت میں بغیر فی کے. تو یہ تو کلیئر ہے آئی تھنک دیر از نو ایشو ہیئر. اب آتے ہیں نمبر 16 پہ. التواب ای الذی یتوب علی عباده کثیرا وهو وزن فعال وهو من صیغ المبالغه ومن صیغ المبالغه اسم الفاعل ومن صیغها ایضا فعیل نحو رحیم فعول غفور فعل حذر مفعال مئتاء. یہ بات ہو رہی ہے کہ جس طرح کے تواب ہے یعنی وہ جو پلٹے اپنے بندے کی طرف یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کثیرن, تو یہ وزن فعال پر جو چیز بہت زیادہ بار بار کی جائے صیغہ مبالغہ کہلاتی ہے. اس کے اندر اوزان جو ہیں وہ فعیل کا بھی ہے فعول بھی ہے فعلن بھی ہے مفعلن بھی ہے اور فعالن بھی ہے. تو سخ سیگا فعالن من حاضر افعال. تو کون جلدی سے کر دے گا ان کو؟ رزاقا سے کیا بنے گا؟ رزاق. جی سر سنیس فاطمہ کر دیجئے تمام کے, تو باقی آپ کر دیجئے. جی سر. وہابا سے وہاب, علیمہ سے علام, سمیہ سے سماع, اکلا سے اکال اور عباسا سے عباس. سب کے معنی بھی بتا دیجیے. سب کے معنی بھی رزاق بہت زیادہ رزق دینے والا, وہاب بہت زیادہ عطا کرنے والا, وہاب وہابا کوئی چیز یہ بھی کوئی نعمت دینے کے انداز میں آتا ہے نا سر. وہابا یعنی زیادہ دینا مطلب گفٹ کرنا یا عطا کرنا. جی عطا کرنا. عطا کیا جاتا ہے کوئی بڑا شخص چھوٹے کو عطا کرتا ہے تو بہت زیادہ عطا کرتا ہے. علام بہت زیادہ جاننے والا علم والا. سمع کان لگا کے سننے والا بہت غور سے سننے والا بہت زیادہ سننے والا.
ठीक है, और बार बार सुनने वाला। जी, अकाल का मतलब है बहुत ज्यादा खाने वाला। चलिए, बार बार खाने वाला। अब्बास, अबासा का मैं पूछना चाह रही थी कि अबासा का मीनिंग में अलमानी में भी तराश कर रही थी, तो उसमें अब्बास के माने कुछ और आ रहे थे, वो उर्दू में आ रहे थे, पॉजिटिव कोई आ रहे थे, और अबासा वैसे वो है कि वही मुंह बसोरना और मुंह फेरना, फ्राउन करना, एक्चुअली तो अबासा का जो लिटरल माना है ना, वो तो यही है कि फ्राउन करना, आपके माथे माथे पे बल आ जाना। क्योंकि शेर के माथे पे भी बल आ जाते हैं ना, तो शेर को भी अब्बास कहते हैं। तो जब किसी का नाम अब्बास होता है, तो उसका रेफरेंस होता है कि वो शेर की तरह जो है ना, किसी से डरता बहादुर, नहीं है, बहुत बहादुर है। बहादुर। तो अब ठीक मुझे है, नहीं पता लिखा अब्बास का क्या लिखा होगा उसमें डिक्शनरी में, लेकिन होगा बहादुर। बहादुर जी। अब्बास हजरत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा से रिलेट करके उनको लिखा हुआ था कि बहुत बहादुर बहादुर मानी है इसका। बहादुर जी, जी मतलब जी उस जजाकअल्लाह। यानी शेर को कहा जाता है, ऐसा शेर जिसके माथे पे बलि, यानी वो ही इज ऑलवेज इन इन द स्टेट ऑफ पावर। जी सर, इसके बारे में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ये एक्चुअली क्वेश्चन QC3 या QC4 के प्लेटफॉर्म पे बहुत डिस्कस हो रहा था कि जी हमें समझ नहीं आती कि फईल का वजन, फाउल का वजन कौन सा ज्यादा है, कौन सा कम है, और ये फाल का वजन। तो ये थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन यूं भी कर लें कि जो फाल का वजन होता है ना, ये जो हम अभी ये जो कर रहे हैं, रज़ाक, वहाब, अल्लाम, दिस इज फॉर ऑल काइंड्स ऑफ प्रोफेशंस। यानी कोई काम भी इंसान करता हो, जिस तरह कि अगर वो किचन में काम करता है, अगर वो कुकिंग करता है तो क्या कहेंगे, तब्बाख। अगर वो रोटियां पकाने वाला है, खब्बाज। अगर वो लकड़ी पर काम करने वाला नज्जार। यानी कि आपके पास कैद कोई नहीं है, आप जिस मर्जी लफ्ज का यानी फेल का ज्यादा काम करने के मानों में उसके साथ ये बना सकते हैं, रज़ाक, वहाब, यानी देर इज नो लिमिटेशन, राइट। क्वेश्चन ये था उनका, सर ये जिस तरह से अब गफरा से गफीर मैं बनाना चाहता हूँ, तो आप कहते हैं गफीर नहीं बन सकता, गफूर बनता है। रहीमा से रहूं बनाना चाहता हूँ, तो अब रहीम बनता है। तो ये जो है ना, आपके जो बाकी पैटर्न्स, फईल, फाउल, ये सिमाई हैं। सिमाई से माना ये है कि अरबों ने फिक्स कर दिया है कि किसका ये बनाएंगे, किसका नहीं बनाएंगे। यानी रहीम का ये फईल के वजन पे बनाएंगे और फाउल के वजन पे नहीं बनेगा। इसी तरह नसीर जो है वो फईल के वजन पे बनेगा, नसूर का नहीं बनेगा। गफूर फऊल के वजन पे बनेगा और गफीर के वजन पे नहीं बनेगा। दो बातें हो गई। तीसरी बात ये थी कि जी ज्यादा कौन सा है इंटेंसिटी में, और कौन सा, हम QC1 से बात करते आ रहे थे कि जी एक होता है रहमान में शिद्दत है, और जो रहीम में वो कंटिन्यूस है। तो आगे जाके पढ़ा तो रहीम जो था वो भी लिखा हुआ था सीगा मुबालगा में, जैसे यहाँ भी लिखा हुआ है, तो सिर्फ मुशब्बा तो नहीं है। तो उसका उसका फिर हमने ये पढ़ा था, ये दिस इज ऑल रिविजन, कि जो फिल मुतादी से आते हैं राइट, वो आमतौर पे ये माने ले इस फ़ईल वाले पैटर्न पर आ जाते हैं, जरूरी वो भी नहीं। जी सलमान भाई, आपका क्वेश्चन। सर अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये जो सिफ्ते मुशब्बा होती है, ये जैसे रहीम का होता है, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, मैं थोड़ा कंफ्यूज कर जाता हूँ। ये सिर्फ इसी पे बनती है, फईल पे बनती है, उसी पे कहेंगे इसको हम। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ये फाउल के वजन पर नहीं आएगा रहीम, यानी रहूम ने, ये रहीम ही आएगा। अब ये इसकी वजह पूछ रहे हैं कि ऐसा क्यों है, ये क्वेश्चन है आपका नहीं, सिमाई मेरा का। मतलब मेरा क्वेश्चन ये है कि ये जैसे सिफ्ते मुशब्बा जिसे कहते हैं, ये सिर्फ इसी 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 पैटर्न पे आएगी, जो रहीम वाले पैटर्न पे आएगी, ये फाउल वाले पैटर्न पे नहीं बनेगी, है देखिए ये बन सकती है रहीम उसमें। यहाँ पे जो जो फईल वाला पैटर्न है ना, ये भी मुबालगा के लिए इस्तेमाल हो रहा है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, फईल जो है सीगा मुबालगा के लिए यूज हो रहा है, सिर्फ मुशब्बा के लिए यहाँ यूज नहीं हो रहा। अच्छा जब जब ये आते हैं ना करूमा के पैटर्न से, और फिर ये फईल के वजन पे यूज होते हैं, तो सिर्फ मुशब्बा कहलाते हैं। जब ये जिस तरह इब्राहिमा, तो ये इससे समिया के पैटर्न से आया, राइट। तो इसलिए जी सर, ये सीगा मुबालगा का है, लेकिन हम उसको क्यों मुशब्बा में ले जाते हैं,
ये मैं तीसरी बात करने लगा था, जब अल्लाह ताला के लिए सिफत बयान की जाती है तो चूंकि उसके अंदर तसलसल होता है तो वो सिफत परमानेंट होती है, उन सबको हम कह देते हैं सिफत मुशब्बा। अच्छा राइट, लेकिन रहीम इंसानों के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, वो बड़ा करीम इंसानों के लिए भी हो सकता है इस्तेमाल। तो जब इंसानों के लिए होगा तो फिर परमानेंट सिफत नहीं होगी, मतलब फाउलर से परमानेंट सिफत नहीं होगी। सिस्टर फरिया आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी सर, अस्सलाम वालेकुम सर। असल में वहाँ पे तो ये प्रॉब्लम आ रही थी ना कि ये दो पॉइंट्स जो है ना वो हमारी क्यूसी बुक्स में नहीं लिखे हुए। एक तो सिफत मुशब्बा का वर्ड ही नहीं लिखा हुआ क्यूसी फोर की बुक में ना, उस लेसन में खास तौर पे। दूसरी बात ये थी कि ये जो क्वेश्चन था कि अगर समीख यानी फ़ाइल का वज़न अल्लाह ताला के अलावा किसी और के लिए इस्तेमाल हो तो ये सीगा मुबालगा होता है। असल में ये स्टेटमेंट भी बुक में नहीं लिखी हुई, तो ये उनको ना वर्बली बताई गई थी, फिर आपकी एक वो ऑडियो भी आई थी, फिर सारा कुछ हुआ, तो उसमें काफी लोग भी कंफ्यूजन हो गई। मैं जी सर उसमें सर मैं ये चाह रही थी कि शहजाद सर ना एक उसके बारे में एक स्लाइड बना दें सर, क्योंकि हर बैच में क्यूसी फोर में ये वाला प्रॉब्लम पैदा होता है ना, हम लोग शुरू से देख रहे हैं। तो एक बुक में चूंकि अमेंडमेंट नहीं हुई भी, वैसे नेक्स्ट टाइम बुक में भी हम करें उसकी अमेंडमेंट, और साथ में ये है कि एक स्लाइड ऐसी बन जाए जिसमें पूरा सीगा मुबालगा और सिफत मुशब्बा। अच्छा, फिर ये बात हो रही थी कि मुतादी फेल मीम को मीम से, हमने उनको मैं भी समझा रही थी कि मीम को मीम से कर लें, मीम फॉर मुतादी मीम फॉर मुबालगा, कि जो मुतादी फेल हैं जैसे उसने सुना तो यानी उसने कुछ सुना, अलीमा उसने जाना तो उसने कुछ जाना, तो इसका मतलब है कि जब इससे जब ये किसी इंसान के लिए सीगा अलीम या समी यूज होगा तो ये फिर उसके लिए सीगा मुबालगा बन जाएगा। लेकिन अगर ये अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होंगे तो ये बोथ होंगे सिफत मुशब्बा प्लस फाइल प्लस मुबालगा। तो असल में ये अगर तीन चार पॉइंट्स हम एक स्लाइड्स में लिख दें ना और उनको दे दें कि अभी आप इसको अपने कोर्स का हिस्सा बना लें, तो जब उनकी कंफ्यूजन खत्म होती है। अदरवाइज वो बार बार कह रहे हैं ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं है, बुक में नहीं है, हमें तो मतलब समझ नहीं आ रही कैसे हो रहा है ये चीज़। आप बात सही कर रही हैं, अनफॉर्चुनेटली ये बुक्स में भी नहीं लिखा हुआ, ग्रामर बुक्स जी में सर, और किसी ग्रामर की बुक में सर मैंने इतनी रिसर्च की, इंटरनेट किया, सब कुछ किया, मुझे ये वाली स्टेटमेंट ही नहीं कहीं से मिल रही ना कि जिसको मैं सपोर्ट करूँ ना। तो फिर अब शहजाद साहब मे बी नेक्स्ट क्लास में इसके बारे में कुछ करने जा रहे हैं आई थिंक। इसमें आप याद कराइएगा प्लीज दोबारा से कि ये वाकई समथिंग टू बी डन अबाउट इट। जी सर, इसके बारे में जो मैंने लिखा है सारे जो मैंने पॉइंट्स नोट किए ना वो ऐसे में शेयर कर लूंगी आप लोगों से, तो फिर वो देख लीजिएगा, उसको एक स्लाइड में हम बना लें ना, कंपाइल कर लें उसको। गला ठीक हो गया आपका? जी सर जी, बेहतर ऐसे, लेकिन अभी पूरा नहीं है बट बेहतर। थैंक यू। नेक्स्ट कौन करना चाहेगा? सुख सीगा तफईल मिन हाजिल अफआल, वेरी इजी, समय से डॉक्टर अक्षंदा चले आप कर दीजिए, अगले दोनों आप कर दें, फाउल वाले भी और ये वाले भी कर दें। फाइल वाले भी सर, फाइल वाले हो जाएंगे, समिया से समी, कदरा से कदीर, अलेमा से अली, तो समी हो जाएगा बहुत ज्यादा सुनने वाला, सब कुछ सुनने वाला। इसी तरह से कदीर जो है वो हर चीज पे कुदरत रखने वाला, और अलीम ज्यादा जानने वाला, सब कुछ जानने वाला। नेक्स्ट में इंसानों के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता कदीर को, जी कदीर अल्लाह ताला के लिए समझ। समी शायद हो सकता है अगर आप उसको एज अ मुबालगा यूज करें इंसानों के लिए, कदीर नहीं हो सकता, कदीर नहीं हो सकता। जी जी सर, ये इसके बारे में मैंने सुना था किसी को कि जब अल के साथ आए ना अस समी अल कदीर और अल अलीम तो तब वो मखसूस हो जाता है अल्लाह के लिए, बट इफ इट इज विदाउट अल तो अलीम कहा जा सकता है, मतलब अगर ऐसे किसी को अल्लाह ताला के नाम है ना सब अल के साथ ही आ रहे हैं, अल के बगैर अगर हो तो, क्योंकि अल इफ्लाम के साथ वो स्पेशल हो जाता है फॉर अल्लाह सुब्हान व तआला एट्रीब्यूट्स। चलिए ये पॉइंट को भी चेक कर लें। ठीक हो जी, नेक्स्ट सही सर, गफारा से गफूर, शकरा से शकूर, सबरा सबूर, अबासा अबूस, अकारा अकूल, हर चीज में जाति का माने आ जाएगा, जाति का माने आ जाएगा, इंटेंसिटी भी आ जाएगी जी, और दोनों जाति भी आ जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम अब स्टार्ट करते हैं अदर्स राबे वल इशरून। सर एक सेकंड सर, एक क्वेश्चन था, सॉरी जी सर, ये जो ऊपर जो हमने समय पढ़ा था और फिर नीचे समी पढ़ा था, तो ऊपर वाला जो है जैसे हमने जो फुआल के वजन पे पढ़ा था और जैसे नीचे फईल के वजन पे पढ़ा था, ऊपर वाला तो मुबालगा है, ये फिर इसमें तसलसल नहीं पाया जाएगा, इसका मतलब ये होगा
दोनों में क्या डिफरेंस है, मतलब मतलब में? एक एक्चुअली देखें, पहली बात तो है कि आप किस दोनों में बात कर रहे हैं सर? ये ऊपर ऊपर पहले जो सिस्टर अनीस ने पढ़ा था ना, अलिमा से और वहाबा से और समय से ये पढ़ा था जी जी, इसमें और नीचे वाले आप कह रहे हैं वो फाल वाले, राइट? नहीं, कौन से वाले? जो फाल वाले, रजा, वहाब, अल्लाम। अच्छा, इनके अंदर जो सिफ्त है ना वो ये है कि ये बार बार जो किया जाए, जैसा तवाब है, बार बार जब कोई चीज करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो ज्यादा बड़ी बन जाती है। लेकिन ये जो नीचे वाले समी, एक दफा भी किया जाए तो वो बहुत ज्यादा है, परमानेंट सिफ्त है, बहुत ज्यादा है। इसमें कोई अगर समी उन है, जिस तरह अल्लाह ताला समी उन है, या अगर आप किसी के लिए इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो वो उसकी एक वक्त की सिफ्त है, राइट? ये जो फाल वाले हैं ये ऑल द टाइम ये करते रहते हैं, यानी उनका प्रोफेशन है, वो इंटेंसिटी से ना भी करें, मे बी दे आर नॉट इंटेंस अबाउट इट, बट दे जस्ट डू इट ओवर एंड ओवर। एक खबाज है, उसका काम है रोटियां लगाना, उसका वो ये मतलब नहीं है कि बड़े वो जोर शौक से जो है ना वो लगा रहा है, बड़ी इंटेंसिटी से लगा रहा है, ये जरूरी नहीं है। लेकिन बार बार करने का अमल जो है ना उसको एक्सपर्ट बना देता है उसमें। सर, इसका जो आपने ये पॉइंट बताया है ना प्रोफेशन वाला, ये बहुत अच्छा पॉइंट है। अगर हम इसको प्रोफेशन से याद रखें कि एक प्रोफेशनल जो है वो वही आप खब्बाज का बात कर रहे हैं कि अगर कोई बार बार रोटी बना रहा है, रोटी बनाने वाला नान भाई, तो उसको खब्बाज कहा जाएगा, वो बार बार रोटी बना रहा है। इसी तरह समा सुनने वाला, हर वक्त जो सुन रहा है उसका काम, मतलब वहाब, हर वक्त देने वाला। तो ये और भी आप कह रहे थे ना सर, एक और आपने किचन से जी जो है जी तबाह जी किसान के लिए फल्ला हमारा सुपरलेटिव उसमें तफसील होगा अफालू के पैटर्न पे, राइट? इस तरह के तो मेरे ख्याल इंग्लिश में है ही नहीं, होगी भी तो मेरे इल्म में नहीं है कि हाउ यू डिफाइन दीज इन इंग्लिश। इंग्लिश में तो आपको पूरा जुमला लिखना पड़ेगा बताने के लिए। सर, इंटेंसिटी को डिफरेंट ही वर्ड्स ऐसे वर्ड नहीं, सर मे बी स्पेशल वर्ड्स होते हैं इंग्लिश में, नहीं होते इंग्लिश के अंदर, इंग्लिश में ऐसे नहीं, कभी नहीं सुने, कभी नहीं पढ़े, क्योंकि इंग्लिश में इतनी इंटेंसिटी नहीं होती ना, या इतना आप इतनी परमानेंट और ना ही वह इतने अकाल होते हैं। एनीवे, सो सिस्टर सीमा, सॉरी मैंने अभी देखा आपका हाथ, सिस्टर सीमा जी। सर, सर मैं ये क्लियर करना चाह रही थी, अभी जो ये पॉइंट निकला है ना कि अगर अल लगा हुआ हो असमी या अर रहीम तो वो अल्लाह के लिए है, और अगर जो अल ना लगा हुआ हो तो वो बंदों के लिए। नहीं, मैंने कहा मुझे पता नहीं, इसको चेक करते हैं। ओके, तो मैं ये कही थी कि जैसे अमूमन नाम लिखे जा रखे जाते हैं ना, तो हम कहते हैं कि जी अब्दुल रहीम कहना लाजमी है जी जी, अगर रहीम नाम हो तो, अगर ऐसा है तो फिर तो देखिए रहीम रखा जा सकता है। कुछ ऐसी सिफात है जो लोगों की हो सकती है, रहीम भी हो सकता है बंदा, करीम भी हो सकता है बंदा, यानी जब अल्लाह के लिए इस्तेमाल होंगे तो उसका मतलब बदल जाएगा। तो कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो रखी जा सकती हैं इंसानों के लिए भी, राइट? करीम वो रखा जा सकता है, रहीम भी रखा जा सकता है, अगरचे अल्लाह के नाम भी हैं। तो ये कहते हैं ना कि अब फिर कहना चाहिए कि अब्दुल रहीम, अब्दुल करीम, तो फिर ये चीज लाजमी नहीं रहेगी। नहीं नहीं, वो है उन नाम जैसा कदीर है, कदीर जो है कदीर के साथ अब्दुल कदीर लगेगा इस तरह, यानी कुछ ऐसे हैं जो कि इंसानों में इस्तेमाल हो ही नहीं सकते, राइट? तो उनके साथ लगाएंगे। सर, इसमें आप कह रहे थे रोटी लगाने वाला, अभी कोई कह रहा था, वो कौन से वर्ड के लिए था? खब्बाज, खुब्ज नहीं होता, खुब्ज, खब्बाज, बा पर जो है ना शद लगा दे, खब्बाज। इसी तरह कारपेंटर को कहते हैं नज्जार, अच्छा अब स्टार्ट करें अदरसुर राबिया वल इश्रून। अदरसुर राबिया वल इश्रून में हम
मजीद फी में से हमने ये वाला जो फॉर्म है नहीं पढ़ा था, यह कहीं ना कहीं हमने देखा जरूर होगा, तो वो इसमें हम पढ़ेंगे इफ इफ अल्लाह क्या था और इफ इला इफ इफ आला, ये दो पैटर्न है तो जो इस्तेमाल होते हैं रंगों के लिए, और इफ अल्लाह और अभी आते आ गए इफ आला रंगों के लिए और डिफेक्ट्स के लिए, तो उस पर पहले हम सबक कर ले पहले, या पहले हम पहले इन अफाल को कर लेते हैं, तो ऐसे करें हम आ जाएं आप इसकी पढ़ लेते हैं की, आई थिंक दैट्स द बेस्ट साइड, लेसन 24 पेज 118, सब मेरे साथ हैं पेज 118 बाब, अच्छा ये बाब कोई कहते हैं इफ अल्लाह, इफ अल्लाह तो एक्चुअली माजी है, इसका जो मस्दर होगा ना वो कहलाएगा बाब, इफ इलालुन, इफ इलालुन, तो इफ अल्लाह इन दिस बाब ये क्या आई इज हमजा इज प्रीफिक्स टू द फर्स्ट रेडिकल एंड द थर्ड रेडिकल इज डबल राइट, दिस बाब इज यूज ओनली फॉर कलर्स एंड डिफेक्ट्स, एह मर्रा वो लाल हो गया, ए वज्जा वो क्रुकेड हो गया या वो क्या कहेंगे उर्दू में वो टेढ़ा हो गया, टेढ़ा हो गया ठीक है, वो सीधा टेढ़ा हो गया या वो लंगड़ा हो गया, टेढ़ा हो गया ठीक है, मुजारे एह मर्रा का होगा यह मर्रु और इसम फाइल मुहमर्रुन, मुहमर्रुन और मस्तर एहमिरारुन, तो एहमर्रा यहमर्रु और मुहमर्रुन, मुहमर्रुन और एहमिरारुन, इसका इसम मफूल भी कोई नहीं होगा क्योंकि ये लाजिम है सारे खुद से हो जाने वाले हैं। दिस बाब इज अनदर फॉर्म विद एडिशन ऑफ एन अलिफ आफ्टर द सेकंड रेडिकल, यानी इफ आला इहमारा इदहामा, वो ग्रीन हो गया वो लाल हो गया राइट, और इसके और ये इस्तेमाल होता है मेरे ख्याल सिर्फ कलर्स के लिए होता है, डिफेक्ट्स के लिए नहीं होता है, सेकंड वाला जो है ना ये जो इफ अल्लाह ये कलर्स के लिए इस्तेमाल होता है, डिफेक्ट के लिए पहला वाला ही सिर्फ होता है इफ वजह, इसका मुजारे है यहमारु और इसम फाइल मुहमारुन और मस्तर इहमिरारुन, नोट इश्तद्दा इज नॉट फ्रॉम बाब इफ अल्लाह, अगरचे बिल्कुल देखें उसके ऊपर बैठ रहा पैटर्न, वजह क्या है रूट लेटर्स को देख लें और पता चलता है आपको कि इसमें शद्दा इसके रूट लेटर्स हैं, ता जो है एक्स्ट्रा इसके अंदर है, तो ये इफ ता आला का पैटर्न है, तो बोथ द दाल्स आर ओरिजिनल, तो दिस इज नॉट फ्रॉम इफ अल्लाह, तो सिर्फ इसको देखकर जो है ना फौरी डिसाइड नहीं कर देना बल्कि रूट लेटर्स को चेकआउट करना है राइट। द वर्ब रा, नेक्स्ट इज रा यरा हैज टू मीनिंग्स, एक है कि उसने देखा और दूसरा है कि उसने जाना, जाना से क्या मतलब है उसने अपनी बसीरत से ये जान लिया, बगैर देखे उसने पहचान लिया, उसने टू थिंक टू डीम टू जज, तो पहला वाला जिसमें आंखों से देखना है वो कहलाता है रा अल बसरिया, यानी रा ऑफ द आई, और दूसरा जो है सेकंड इज कॉल्ड रा अल कल्बिया यानी रा ऑफ द माइंड, ये जो रा ऑफ द माइंड होता है ना जिसमें मैंने माना है कि उसने भांप लिया जांच लिया देख लिया समझ लिया, इट टेक्स टू मफूल बिही, और ये ओरिजिनली मुब्तदा और खबर होते हैं यूजली, जैसे जन्ना के केस में था जस्ट लाइक दैट, सो अगर हामिदुन आलिमुन है और आप ये कहना चाहें कि मैं समझता हूं कि हामिद आलिमन है तो अरा हामिदन आलिमन, और अगर मैं कहना चाहूं कि मैंने हामिद को देखा तो अरा हामिदन, तो
पहले केस में आपने, आपके पास दो मफूल भी ही हैं, आपने कहा आई थिंक हामिद जो है वो स्कॉलर है। दूसरे केस में अरा हामिदन, मैंने हामिद को आंखों से देखा, तो उसका एक ही मफूल भी ही है। हुआ जाहिलन, अराहु जाहिलन, मैंने उसको देखा, तो ये पहला मफूल भी समीर आ गई, तो मैंने जाना उसको इग्नोरेंट या जाहिल। कुरान में इसी तरह से आया इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा, यानी इन्नहुम वो लोग यरौनहा, यरौना देखते हैं उसको, यानी आंखों से तो नहीं देख सकते, ये बात हो रही है अजाब की या प्रॉब्लम या जहन्नम की, यानी कि वो देखते हैं उसको, यानी वो फील करते हैं, दे नो कि वो क्या है, बईदन बहुत दूर है। वह नराहु और हम देखते हैं, यानी आंखों से नहीं देखते बल्कि पल्बिया करीबन, कि करीब आने वाला ये अजाब या ये जहन्नम या ये आखरत, आखरत की बात हो सकती है। तो यहां से पता चल गया कि दो मफूल भी आए, तो रा इस तरह भी इस्तेमाल होता है इन टर्म्स ऑफ थिंकिंग। तीसरा कॉन्सेप्ट आसा का, ये इट इज, इसको ऐसे समझते हैं कि इसके अंदर लअल्ला की तरह ये इस्तेमाल होता है। आसा लअल्ला अगरचे पार्टिकल है, हर्फ है, जबकि आसा जो है ये फेल है, और कैसा फेल है, फेल जामिद, जैसे लैसा था, जिसके सिर्फ माजी के आते हैं सीगे। तो दोनों अब ये आसा दो तरीकों से इस्तेमाल हो सकता है। एक हो सकता है एज फेल ताम कंप्लीट, और एक एज फेल नाकिस। फेल नाकिस से मुराद है काना की तरह, जिस तरह काना की एक इसम होती है और खबर होती है, और काना भी इसी तरह इस्तेमाल होता है। कभी कभी काना भी ताम के में इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन आसा जब ताम होता है तो बड़ा आसान है उसको जज करना। आइए पढ़ते हैं कैसे लिखा हुआ है। आसा इज अ वर्ब सिग्निफाइंग होप और फियर, लाइक द पार्टिकल लअल्ला। असल्लाहु अन यतूबा अलैहिम असा, तो असा अल्लाह, यहां पर पहले पढ़ लेते, इट इज होप दैट अल्लाह विल टर्न टू देम इन फॉरगिवनेस। वह असा अन तकरहु शैयं व हुवा खैरुल लकुम, इट इज फियर्ड दैट यू डिसलाइक अ थिंग व्हाइल इट इज गुड फॉर यू। यानी ये यूं तर्जमा हुआ करेगा इसका कि इट इज होप और इट इज फियर्ड, यानी उम्मीद की जाती है कि अल्लाह उनकी तरफ पलट जाएगा, यानी उनको माफ कर देगा, और असा तकरहु शैयन के इट इज फियर्ड के ये खौफ किया जाता है, या इस बात पर डर है कि किस बात पर डर है कि आपके, यानी कोई चीज तुम्हें ना पसंद हो जबकि वो तुम्हारे लिए अच्छी हो। असा कैन बी यूज बोथ एज इनकम्प्लीट एंड कम्प्लीट वर्ब। इनकम्प्लीट का मतलब फेल और नाकिस, सिस्टर ऑफ काना, उसका इसम भी आएगी, खबर भी आएगी। असा अल्लाह अन याफू अनहुम, इसमें क्या है, अल्लाह इसम हो गया। और जब असा का जब इस्तेमाल होता है एज सिस्टर ऑफ काना नाकिस, तो इसका इसम जो है वो आपको अगर नजर नहीं आ रहा तो हो सकता है वो छुपा हुआ हो फेल के अंदर, लेकिन इसकी जो खबर है वो हमेशा आएगी इन द शेप ऑफ अल मस्तर अल मुअव्वल। तो बहुत आसान हो गया, अल्लाह इज इसम एंड द मस्तर मुअव्वल अन याफू इज द खबर। रिमेंबर खबर शुड बी ऑलवेज, एक्सक्यूज मी सर, जरा इस पॉइंट को दोबारा रिवाइज कर देंगे ये। अच्छा, इस तरह है कि असा के साथ जो जुमला बनेगा ना, तो उसको उसके साथ दो तरह से जुमला बन सकता है। एक होगा कि एज इफ वो काना की सिस्टर के एक्ट कर रहा है, उसके साथ एक इसम और खबर आएगी। यस सर, और खबर हमेशा जो है वो मस्तर मुअव्वल होगी। तो आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं अगर आपको नजर आए, और अभी बहुत से एग्जांपल्स हम अभी करते हैं, मसलन असा अल्लाह, यानी एक एग्जांपल ये है असा अल्लाह अन याफू अन याफुआ अनहुम, इसमें आप देख रहे हैं कि असा के बाद अल्लाहु, तो उसके हो गया इसम हो गया, तो खबर कहाँ है, आई याफुआ। तो ये हमेशा खबर इसकी असा की मस्तर मुअव्वल आएगी, तो ये फेल नाकिस की तरह से काना सिस्टम से होगा। एग्जैक्टली। अब जो जहां पर
जी असा लाओ देखो यहाँ पर कभी आपको जो नजर आ रहा है यहाँ पर आपको इसम कभी ये असा के अंदर भी हो सकता है। अगर मैं ये कहूं असा आई या फुआ अनहुम तो अभी भी ये एस काना के सिस्टर इस्तेमाल हो रहा है, हो सकता है वो कैसे कि असा के अंदर हुआ मौजूद हो, राइट? आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? सर अगर असा के अंदर अल्लाह मौजूद होगा तो फिर इसकी खबर ये आएगी आई या फुआ अनहुम, तो अल्लाह फिर इस्म काना असा नहीं हो जाएगा, एग्जांपल और भी दिया हुआ है यानी इट इज होप्ड उम्मीद की जाती है कि मैं यानी कि मेरी शादी होगी इस साल, ओनली इन द बुक, ठीक हो गया। अ कंप्लीट वर्क और फिर ताम जी सिस्टर अनीस फातिमा सर मैं ये पूछना चाह रही थी कि ये जो सारे के सारे हमने अभी एग्जांपल्स किए हैं ये सिर्फ एंटिसिपेशन वाली है कि इट मे बी सो, इट मे बी सो, इट मे बी सो, इसमें होप होप तो हो सकती है लेकिन फियर वाला जो है कॉन्सेप्ट वो मतलब आसान तक रहूं इसमें फियर तो नहीं आ रहा, इट्स जस्ट एन एंटिसिपेशन कि हो सकता है इट मे बी दैट यू डिसलाइक समथिंग एंड इट्स गुड फॉर यू, इट शुड बी ट्रांसलेटेड लाइक दिस इंस्टेड ऑफ इट इज फियर दैट यू डिसलाइक अ थिंग बट इट इज गुड फॉर यू। फियर का आप थोड़ा सा सर अगर इस पर गौर करें तो देखें डज इट मेक एनी सेंस कि मुझे लग रहा है कि एंटिसिपेशन वाली बात है वह आसान तक रहूं होप तो नहीं, देखिए इसका माना होप तो नहीं हो सकता ना, ये पहले आप ये बताएं। हां लेकिन फियर भी तो नहीं है ना सर, इसमें सिर्फ ये है कि होप तो नहीं, होप तो नहीं है ना, चलें एक तो बात जी बस एक चांस एक एंटिसिपेशन है, इट इज एन एंटिसिपेशन कि इट मे बी सो दैट यू डोंट लाइक एनीथिंग, यू डिसलाइक समथिंग एंड इट्स गुड फॉर यू। नहीं लेकिन यहां पर जो माना है, माना लिया जा रहा है कि ऐसा ही है, ये यहाँ पर माना है कि ऐसा ही है कि ये जो है ना ये डर है कि ऐसा हो जाए, इट इज लाइक एज इफ इट इज सो। सर इस वाले में हो सकता है ये जो है अन अतज़वजा में नहीं, आई एम कौन सा सर ये जो है सही तो अन अतज़वजा आई फियर आई गेट मैरिड दिस ईयर नहीं, वो आपके लिए हो सकता है, जिसके और किसी और के लिए हो सकता है, आपके लिए होना भी चाहिए। I hope not. ठीक है चले anyway, ये तो depend करता है feelings पे, जिस पे जो feeling है fear की hope की तो एक feeling होती है। जी सर अगर ऐसा कि अगर काना के अखवात के साथ आएगा तो फिर वो मजदर मुगल आएगा, दूसरा ऐसा के आने की सूरत कौन सी है कि ये उम्मीद के महीनों में आएगा? नहीं नहीं उम्मीद और वो तो हर जगह पे आ सकता है, दूसरे एक से एक तो ये इसकी कंडीशन हो गई कि ये अखवातु काना की तरह आ सकता है, तो उसका हमने ये पहचान सीख ली। दूसरी क्या चीज है? दूसरी अब हम आ रहे हैं फेलता, अगर उसके बाद अगर उसके बाद मसल मोबल डायरेक्टली आ जाए एस फाइल तो वो बन जाएगा ताम। मसलन देखते हैं दखल अल मुदर्रिसु, इफ असा इज यूज्ड एज अ कंप्लीट वर्ब, दखल अल मुदर्रिस के अंदर आप देख रहे हैं कि दखला के बाद फाइल मौजूद है अल मुदर्रिस, करेक्ट? तो अगर इसी अंदाज में और ये वाला कंप्लीट सेंटेंस है, दखल अल मुदर्रिस कंप्लीट सेंटेंस है ना, मुदर्रिस दाखिल हुआ, फाइल फेल के बाद फाइल आ गया, इसी अंदाज में अगर हम कहते हैं असा अन यहदियनी रब्बी, तो असा के बाद जो इसका फाइल है यानी किस चीज की उम्मीद की जाती है, यहदियनी के वो हिदायत दे मुझे, कौन दे? मेरा रब। तो यहां पर यहदिया जो है यहदी इसका फाइल है, तो ये आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया, इट इज होप दैट माय लॉर्ड विल गाइड मी, हियर मस्तर मोवेल इज यहदी और वो उसका फाइल है। इसी तरह असाइतु अन अरसुबा, I fear यानी मुझे डर है कि मैं फेल हो जाऊं,
तो यहाँ पे देखें असा के साथ जो है असा के साथ जो है ना असाई तू आ चुका है ऑलरेडी, ये कह रहे जैसे पहले असाई तू अन अतजव्वजा था, ठीक है, तो यहाँ पर भी ये एज आ रहा है इनकम्प्लीट नाकिस के तौर पे आ रहा है, ठीक है। तो ये वाली बात असा वाली बात क्लियर हुई है, ये ताम वाली बात जो है ना, ये जहाँ पे है असैतु अन अरसुबा, तो हाँ, यहाँ तो ये मस्दर मफूल जो है मफूल बन के आ रहा है। नहीं नहीं नहीं, कैसे मफूल बन के आ रहा है, अगर सिर्फ लिखाओ असैतु में तो फाइल तो मौजूद है कि मुझे ये बात कर रहा हूँ, असा अगर हो तो असैतु तो आपका ये काना वाला बन गया ना, असैतु अन अरसबु जो है ये तो ताम नहीं है ना, इसमें तो आपका तू जो है वो है इस्मु का इस्मु असा और अन और अन अरसुबु उसका है खबर खबर खबर, ठीक है। अगर ये होता सिर्फ असा अन अरसुबा, अगर सिर्फ ये होता असा अन अरसुबा क्लियर हो गया, फिर आप कह सकते थे कि भाई ये उसका फाइल है कि उसका उसका फेल हो जाना जो है वो लाइकली है पॉसिबल है। ये डॉक्टर अक्षंदा सर, फिर ये समझ में आई चीज के अगर असा के साथ उसका फाइल होगा तो फिर वो इनकम्प्लीट होगा, कंप्लीट होगा, कंप्लीट सॉरी कंप्लीट कंप्लीट होगा हाँ, और अगर असा के साथ उसका फाइल नहीं होगा असा तो के साथ फिर असैतु में फाइल तो है ना अना, असैतु में फाइल है ना, नहीं तो ये एक्चुअली इन्होंने इन्होंने एग्जांपल तो बिल्ड हो गया ना, नहीं इन्होंने एग्जांपल उल्टा हो गया जिसमें फाइल नजर जिसमें फाइल नजर आ रहा है वो, यही तो मैं कह रहा हूँ इसको असा होना चाहिए था ना, ये जो असा अन अरसुबा जो है आपका जो है ना बनेगा कंप्लीट कंप्लीट होगा ये नॉट असाइतु, हाँ मतलब जिसमें फाइल नजर आ रहा है वो इनकम्प्लीट होगा, वो नाकिस होगा, वो नाकिस है जिस तरह के असाई तू अनरसुबा जो है ये नाकिस है, हाँ ये नाकिस हो गया, हालांकि उन्होंने एग्जांपल बी में दिया हुआ है ना, पार्ट बी के अंदर लिखा हुआ है कंप्लीट वर्ब, लेकिन जो एग्जांपल दिया हुआ है वो दिया हुआ है इनकम्प्लीट का, नोट किया आपने, इसीलिए तो कंफ्यूजन हो रही है ये बताना क्या चाह रहे, हाँ नहीं ये सिस्टर फरिया कंफ्यूजन हुई थी फिर ये असाई तू है तो तू जो होगा फिर ये क्या होगा इसका अटैच्ड फाइल जो होते हैं असाई तू जी सिस्टर फरिया जी सर, ये जो आप कह रहे हैं कि इस बी पार्ट में ये दिया हुआ है, एक्चुअली ये आखिरी लाइन में ना इन्होंने इन दोनों का कंपैरिजन दे दिया दोबारा से ना, कि पहले उन्होंने इसको जो है वो नाकिस में दे दिए असई तू अन अरसबु और बाद में उन्होंने उसको ताम में भी दे दिया है, ऊपर वाली बात को रिपीट किया असल में, तो हाँ। इसमें यह है कि असा में यानी इसके ग्रामेटिकल इसके दो वेज हैं, एक ये है कि वो इस्म और खबर आएगी काना की तरह, और एक ये है कि काना भी हमें पता है कि फेले ताम के तौर पे बाज़ का इस्तेमाल हो जाता है तो उसके आगे उसका फाइल आ जाता है, तो ग्रामेटिकली इसके दो ये कंस्ट्रक्शन के वेज हैं, और जो उसका तरजी और वो जो इश्फाक वाला पहलू है वो दोनों में है, किसी में मतलब वो दोनों में पॉसिबल है, उम्मीद भी हो सकती है और अंदेशा भी हो सकता है, राइट वो बुक में भी आएगा सर, बुक की तमारीन में भी उसको एक्सप्लेन किया है उन्होंने, उसको एक दफा दोबारा वहां पे पढ़ लेंगे ना, ठीक है, फाइल मुकारबा में भी आता है ना, एक आखिरी चीज देख लेते हैं सर, इसका मतलब है कि असैतु जो इस फॉर्म में आ रहा है ये पूरा प्योर फेल की फॉर्म में आ रहा है, तो इसका फेल फाइल मफूल होगा, तो असैतु अन अरसुबा जो है वो इसलिए इनकम्प्लीट है, और असा जो है वो कामा की खबर की तरह काना की तरह आ रहा है, तो असा अन अरसुबा जो है वो एक पूरा कंप्लीट जुमला है काना के साथ, इट्स अ कंप्लीट सेंटेंस, करेक्ट, असा अन अरसुबा जो है कंप्लीट सेंटेंस है, ताम है, जैसे दखल अल मुदर्रिस हुआ है, काना की बहन है सर, काना की बहन है असा जी, और असा ही तो अन अरसुबा जो है, एक बात इंटरेस्टिंग है मुझे बताइए, असा अन यहद यानी रबी में रबी क्या है, तो
सर यहदी का फाइल यहदी का यहदी का फाइल है सर। सिस्टर फरिया कुछ कहना चाह रही? निशा इसमें बहरहाल एक और भी पॉइंट है कि जब भी ये फेले ताम के तौर पे आता है ना तो हमेशा इससे पहले पहला वाला सीगा ही होता है, असा ही होता है। ये कभी नहीं हो सकता कि असैतु या कोई हिडन वाली जमीर वाला आ जाए गर्दान का कोई सीगा और वो फिर हमारा ताम बन जाए, वो हर सूरत में नाकिस ही बनता है क्योंकि उसमें अना या अंता या कुछ भी हम उसका पहले उसका इस्म बना लेते हैं और आने वाले मस्तर मुअव्वल को हम फिर उसका हमेशा खबर बनाते हैं ना। ये बात हमने पहले भी पढ़ी हुई है कि असा की जो खबर होती है वो हमेशा मस्तर मुअव्वल की फॉर्म में आती है। तो अभी ये तमारीन में उन्होंने इसको अच्छे एक्सप्लेन किया, अब वहां पे भी आ जाएंगे। अभी तमारीन में आएगा ये, करेक्ट। तो लास्ट पॉइंट देखने के बाद फिर हम चलते हैं तमारीन में। बादमा दाखल अल मुदर्रिस, बादमा, अच्छा ये मा दाखला After the teacher entered, यहाँ पर ma along with the verb that follows it has the meaning of a master. जैसे वो master मुअव्वल थे ना, जो sorry जिस जैसे हम उससे पहले पढ़ते थे अन के साथ master मुअव्वल ही थे, अब ये ma के साथ भी बन जाते हैं। बाद ما دخل المدرس means بعد دخول المدرس. तो देखिए ये بعد ما دخل جو ہے ये ایسی تھا جیسے ان जब होता अन अरसुबा या अन या फूस की जगह पर हम इसका मस्तर भी ला सकते हैं। इसी तरह से माँ अगर ऐसे शेप में आए जिसको उसके मस्तर से रिप्लेस किया जा सके तो ऐसे माँ को कहते हैं माँ अल मस्दरिया। द वर्ब दैट फॉलोज द इन्फिनिटिव माँ भी माजी के साथ भी आ सकता है, मुजारे के साथ भी। फॉर एग्जाम्पल साउरीकल मजल्लता बादमा यखरुजुल मुदर्रिस, मैं दिखाऊंगा तुमको मैगजीन बादमा यखरुजुल मुदर्रिस, इसके बाद के मुदर्रिस के निकल जाने के बाद, यानी बादा खुरुजुल मुदर्रिसी, इसकी जगह पर आ सकता है ना मा यखरुजु की जगह बादा खुरुजुल मुदर्रिसी। तो ये वाला मा जो है माल मस्दरी है। देखिए दूसरा मा कौन सा था, मा मौसूला था, उसमें अल्लाजी का माना आता है, तो जहां पर अल्लाह जी का माना नहीं आ रहा तो वहां पर आप समझें कि ये मां मस्दरिया है। तो इसको कैसे हम टैकल करेंगे और रिकग्नाइज करेंगे, इसके एग्जांपल्स हम देखते हैं। एक तो बादा मां के बाद आ रहा है और दूसरा ये है कि इसका माना अल्लाह जी का या नहीं हो सकता, राइट। जब अल्लाह जी का माना ना हो और उसके बाद माजी या मुजारे को उसके साथ मिलाकर उसी जगह पर मस्दर इस्तेमाल किया जा सके तो फिर ये मां अल मस्दरिया है। आई विल शो यू द मैगजीन। अच्छा Here are some more examples. لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا نَسُوا يَوْمَ الْحِسَابِ، ان کے لئے ایک شدید عذاب ہے۔ اچھا یہ جب بی کے ساتھ آتے ہیں نا بِمَا نَسُوا، تو یہ بی کہلائے گی بی سببیہ، اس کے سبب بتانے کے لئے۔ تو یہ بھی ایگزامپل اسی کا ہوا کہ یہاں پر مَا نَسُوا، تو اگر ہم یہاں اس کا مصدر لگانا چاہیں تو کیا بنے گا؟ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ، कौन बताएगा؟ بِنِسْيَانِ يَوْمِ الْحِسَابِ، بِنِسْيَانِ، ठीक हो। तो इसका मतलब ये मां मस्दरिया है। तो सर ये बीमा जब भी होता है ये मां मस्दरिया ही होता है मेरा ख्याल, अगर उसके बाद फेल आ रहा है। आई थिंक सो प्रीटी मच। मैं मेरा मतलब है ऐसे ही लग रहा है क्योंकि मां अलसी के माने में जहां पे नहीं होगा मां मस्दरिया होगा, उसका मस्दर बन सकता होगा। अच्छा यहाँ पर क्या है? जी सर जैसे हम पढ़ते हैं बीमा कानू यक्ज़िबून। जी बीमा कानू यक्ज़िबून, वहां तो कानू आ गया ना। हाँ बीच में कानू आ गया तो फिर तो मेरे ख्याल में मतलब फिर मजदरिया नहीं होगा, मजदरिया नहीं आएगा वहां, फिर पता नहीं है। ये बन सकता है ना बी कौनी उसका मजदर बना सकते हैं हाँ तो बन सकता है ना वहां पर उसके मस्तर की जगह, जिस तरह बीमा कुन तुम तक फुरून है वही चीज है बिल्कुल, वहाँ कानू आ जाएगा कानू का बनाना है। कानू का इसका बनेगा बी, इसका पता क्या बनेगा वाला
भी काउनी, काउन नहीं होता मस्तर, इसका काना ये कूनों का क्या मस्तर होता है, कौन कौन कौन, तो भी काउनी आई गेस तकफुरून, यानी इस सबब के उनके तुम्हारे कुफर करने के सबब, फजूकुल अजाब भी कौनी तकफुरून, आई सपोज ऐसे बने। सिस्टर फरिया कहें दोबारा, जैसे इसमें ये है कि इसका होता है बिकौनिकुम तकफुरून, और ये इस तरह होते हैं कि काना के साथ तो ये बहुत अक्सर इस्तेमाल होते हैं ना, मामस्तरिया के बाद काना का फेल आ रहा होता है, तो इसमें हमने दो मेन चीजें पढ़ी कि ज़र्फ़ के बाद भी जो अक्सर आ रहा होता है ना बादमा, वो भी मामस्तरिया होते हैं, और जो बासबिया के बाद आ रहा होता है वो भी अक्सर, वो भी मतलब ज्यादातर मस्तरिया होता है, और इसके बाद बहुत ज्यादा काना का फेल इस्तेमाल होता है, बिमा कुंतुम तकफुरून, बिमा कानू यकजिबून, और इस तरह से मतलब काना की गर्दान उसके बाद आती है ना, गर्दान के सीधे आते हैं, तो ये कौनी कुम बनते हैं, भी कौनी इसकी भी एक्सरसाइज आएगा मेरा ख्याल है, जी सर है एक्सरसाइज में आएगा। और आखिरी चीज जो है, we have learned in book 2 lesson 11 the khabar coming after amma should have fa, acha amma ke baad fa aata tha, akhi yadrusu bil madrasati amma ana fa adrusu bil jamia, wo jo yaad hai jo pehle agar amma aayega to uske baad jo uska jawab aayega usme ye fa aana zaruri hota hai, to in the ayah fa ammal lazina इस वद्दत वजूहुहुम अकफरतुम बादा ईमानिकुम, देयर इज नो फा बिकॉज़ द खबर हैज बीन ओमिटेड एज इट इज एविडेंट फ्रॉम द कॉन्टेक्स्ट, द ओमिटेड खबर इज फयुकालु लहुम, इट विल बी सेड टू देम, यानी ये कह रहे हैं फमल्लजीना इस वद्दत वजूहुहुम फयकूलु लहुम अकफरतुम बादा ईमानिकुम, यानी ये अंडरस्टूड है कि यहाँ पर जाहिर बात है इसका इसका वो टेंस ही बदल गया है, फामल लजीना इस वद्दत वजूहुम, वो लोग जिनके चेहरे उस दिन स्याह होंगे, तो उनसे कहा जाएगा फयुकालु लहुम, उनसे कहा जाएगा अकफरतुम बादा ईमानिकुम, क्या तुमने कुफर इख्तियार कर लिया था ईमान लाने के बाद, बताया जा रहा है कि अम्मा के बाद चूंकि ये खबर मिसिंग है तो ये हजफ हुई हुई है यहाँ पे, that's what we are saying. As for those faces that will be darker, it will be said to them, did you reject the faith after believing? So I think हमने काफी सारा रिवाइज कर लिया, अब हम जब लेसन पढ़ेंगे तो चीजें हम पर जो है ना खुलकर आया हो जाएगी, तो आइए पहले एक दफा लेसन पढ़ते हैं, कौन मेरे साथ पढ़ना चाहेगा लेसन अदर्स और राबे वाले शरून, सिर्फ सिस्टर फरिया का हैंड रेज है, चलें सिस्टर और सिस्टर अनीस फातिमा, चलें आप दोनों पढ़ती जाएं और मैं साथ जो हूं ना उसका एक्सप्लेनेशन देता जाऊंगा जहां जरूरत होगी, ये ठीक है? तो कौन मुदर्रिस बनना चाहते हैं आप दोनों में से? सर जिसको आप कहें जी, इतनी मुश्किल में मुझे ना आप ना डालें, आप चलें कौन मुदर्रिस, अच्छा चलें बन जाए मुदर्रिस। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الرابع والعشرون المدرس افتح النافذة يا علي درواز کھڑکیوں کو کھولو اے علی کھڑکیوں کو یا ایک کھڑکی کو ایک کھڑکی کو نوافذہ ہوتا ہے جی کھڑکی کھول دو یا علی کھڑکی کھول دو یا علی افتح النافذة يا علی جی علی علی انها لا تنفتح فقد عوج مثلاجها بے شک یہ نہیں کھلتی لا تنفتح یہ باب انفعال سے آگیا چونکہ تو یہ لازم اس کا معنی لزوم کا معنی ہوگا یعنی کہ یہ خود سے یعنی کہ یہ نہیں کھلتی اوپر وہی فتح کا افتح کا فعل سمپل استعمال ہوا تھا یعنی کھولو وہ لازم تھا اور وہ متعدی تھا یہ لازم میں آ گیا تو پھر اس کے بعد کہہ رہے ہیں فقد عوج پس تحقیق کیے टेढ़ी हो गई है मिसलाजुहा इसकी कुंडी या इसकी इसकी चटखनी टेढ़ी हो गई है तो ये हमारा वो इस लेसन का फेल है जो कि हम लेसन में पढ़े ना इफ अल्लाह यफ अल्लू का बाब तो ये अवज्जा या वज्जू है
आइन वाओ जीम इसका माता है, तो ए वी जाज इसका मस्तर बनेगा, मिसलाज जी एविजाज, और मिसलाज हाँ मुरक्कब इज़ाफ़ी की सूरत में इस्म आला इस्तेमाल हुआ है मिफ़ाल के वज़न का, ये इसका मफूल भी ही यानी ये इसका फ़ाइल है, मिसलाजुहा इसका फ़ाइल है ए वज्जा का, क्योंकि इसके लिए आगे फ़ाइल होते हैं क्योंकि ये लाजम ही है ना, लाजम है ये। नेक्स्ट अला यमकिनु तक़वीमु इवाजिजा, क्या नहीं मुमकिन तक़वीम ठीक करना सर, या इसको दोबारा खड़ा करना या प्रिपेयर करना, फिक्स कर देना, ठीक है तो अब किस तरह बनेगा, कव्वामा कव्वामा युकव्विमु तक़वीम इसकी खराबी टेढ़ी कुंडी टेढ़ी है तो फिर उसको सीधा करना ही होगा जी हाँ ठीक है, क्या क्या पॉसिबल नहीं है इसको इसकी कुंडी को ठीक करना, इसकी खराबी को दूर करना, इसकी खराबी को दूर करना, एविजाज जी मजदर है ना खराबी होना और ही होगा इसकी यानी उसकी क्रूकेडनेस को सीधा कर देना या ठीक कर देना या फिक्स कर देना, ठीक है सही है जी। इसमें वैसे जो तक़वीमु है ना वो यमकिनु का फ़ाइल भी है ना, तक़वीमु एविजाज ही हम का ना ये यमकिनु इसका जो है ना बाद में इसका फ़ाइल टिपिकली आता है जी। अली कह रहे हैं कि हावल ना हमने कोशिश की, ये बाबे मफाला से हावला जो हाविलु मुहावला तन, और ये उससे पहले माजी इस्तेमाल हुआ जमा मुतकल्लम, वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक, और नहीं हम ताकत रखते या कुदरत रखते इस पर, यानी इट्स नॉट पॉसिबल हमारे लिए, ये तकरीबन नामुमकिन है। तो इसमें भी नतमक्कन जो है ये लम की वजह से मजसूम हुआ है, और वैसे ये था न तमक्कनु तमक्कना या तमक्कनु तमक्कुन, ये वो वाला फेल है मीम काफ नून से ही है लेकिन बाबी तफील में आया है, तो इसमें इतना ही है। और टिपिकली इसके बाद मिन आता है टिपिकली जी न तमक्कन मिन, यानी इस पर ये जो काम था इस काम पे हमारी ताकत नहीं है कुदरत नहीं। ठीक है अल मुदर्रिस वजह का मुहमरुन या अहमद का अन्ना का गदबानू, आप तुम्हारा चेहरा सुर्ख है अहमद गोया के तुम गुस्से में हो, वजह का मुहमरुन ये तो सर बिल्कुल जुमला इस्मिया है, और का अन्ना का इख्वातु इन्ना में है और इसका जो है इस्मु इन्ना अंता है यानी का जो है वो मुस्ततिर है जमीर नहीं सॉरी मुतसिल है जमीर, और गदबान इसकी खबर है का अन्ना का गदबान, गदबान जो है सर इसमें है ना ये भी मुबालगा के उसमें आता है बहुत गुस्से में हो जी जी जी। मुहमरन क्या है, मुहमरन सुर्ख सुर्ख ये क्या है, कौन सीगा कौन सा है इसका, अभी जो हमने पढ़ा है इसका फाइल है एहमर्रा का, ठीक हो जी एहमर्रा या हमरू का। नेक्स्ट जी ये एहमर्रा या हमरू एहमिरारुन यही जो अलवज्जा या अवज्जु एविजाजुन वाला फेल जो हम पढ़े ना ये उसका इस्म फाइल है, और इससे इस्म मफूल भी नहीं आते ना इस्म फाइल ही आते हैं। सो किसी का हैंड रेज था बताऊं मैं पढ़ती हूं अहमद नअम एक एक और पढ़ लें उसके बाद तो किसी और को देते हैं। अहमद नअम लकद अगदबनी जाफर बिसुखरियतिही मिन्नी, जी हाँ अलबत्ता मुझे गुस्सा दिलाया है जाफर ने उसके मजाक करने उसके मेरा मजाक उड़ाने की वजह से, यानी सुखरिया असल में मस्तर है सखीरा से भी आ रहा है और सखारा से भी आ रहा है बाफतहा से भी मैंने देखे हैं और समिया से तो आते ही है तो सुखरुन आते हैं इसके एक मस्तर, तो ये वो वाला इस्तेमाल हुआ है कि उसने जो मेरा मजाक उड़ाया मिन्नी यानी मेरा और भी सुखरियत ही उसका मजाक मेरा उड़ाना यानी मैं, तो ये अगदबानी जो है बाबे इफ़ाल से है और अगदबा युगदिबु यानी किसी को गुस्सा दिलाना, तो जाफर ने मुझे गुस्सा दिलाया है किस वजह से गुस्सा दिलाया जो उसने मेरा मजाक उड़ाया
उस वजह से मुझे इतना गुस्सा आया कि मेरा चेहरा लाल हो गया। इधर भी सखीरा मिन है, नोट करें जी, सखीरा मिन के साथ है। तो इसमें भी ये जो बी है ना, ये भी बासबबिया है इसके साथ ना, बी सुखरियती ही, ये भी बासबबिया है इसके साथ। राइट जी, नेक्स्ट सिस्टर अल मुदर्रिस। कुम वतबद्दाउ, खड़े हो जाओ। और सर ये वद्दा तौदीयतुन से है, ये इसका मतलब मुझे नहीं आ रहा ज़हन में, एक्सप्लेन करो क्या करना है। नहीं वद्दा, तवद्दा क्या होता है, क्या करना, नमाज से पहले क्या करते हैं, वुजू करना, तवद्दा वुजू करना जी। तो ये तवद्दा वुजू करने के लिए, खड़े हो जाओ वुजू करो। हाँ ये वो अमर है ना, तवद्दा तवद्दा, ये तो ओके, खड़े हो जाओ ठीक है। या जाफर, जाफर अलम तस्मा, क्या नहीं तुमने सुना, कौलहु तआला, अल्लाह ताला का कौल, फी सूरतिल हुजरात, सूरह हुजरात में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला यस्खर कौमुन मिन कौमिन, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ना तमस्खर मजाक करो, ना मजाक करे कोई कौम किसी दूसरी कौम का। जी जी, असा अन यकूनु खैरम मिनहुम, हो सकता है कि, या इट इज फियर्ड, इसमें फियर वाला आएगा सर, बेहतर उनसे, वला निसाउ, और ना औरतें, मिन निसाइन, औरतों का, असा अन यकुन्ना खैरम मिनहुन्ना, हो सकता है कि वो बेहतर हो, बेहतर उनसे, यानी औरतें मजाक उड़ा रही हैं, वो जिनका मजाक उड़ाया जा रहा है उनसे बेहतर हो। और ये असा की एग्जांपल है सर, इसमें ला यस्कर तो खैर हमें पता है कि ना मजाक उड़ाए कौम, मिन कौम, मिन किसी कौम का, कौम से। अच्छा यहाँ पे मिन सर थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि मिन ये कौन सा वाला है, मिन ये ला के साथ आ रहा है, मिन कौम, मिन ये मिन ज़ायदा वाला आ रहा है कि इसके बगैर भी हो जाएगा। नहीं नहीं, पूरी कौम में से छोटा सा हिस्सा कौम का ना, तबीजिया हुआ, कोई कौम किसी कौम बाज में, उसमें से कुछ लोग बाज, लोग बाज में से, सारे तो नहीं हो सकते ना, तबीजिया कम फ्रॉम द लॉट। ठीक है, अच्छा मैं देख रही थी सही तरह से कि कौम कोई मजाक उड़ाने वाले, और वो कौम जिसका मजाक उड़ाया जा रहा है, कौमिन मिन कौमिन, तो वो फिर फाइल और मफूल। अच्छा ठीक है, ऐसा मिन कौमिन आसा किसी कौम से, यकूनु जी। तो फिर सर यहाँ पे आसा जो है वो इनकम्प्लीट हुआ, काना वाले इसके बाद मस्दर आ गया जी, काना वाले में आ रहा, यकूना खैरन जी जी। नहीं ये काम होगा ना, काम हुआ सर, काम फाइल, फाइल देखिए जब उसके बाद आ जाता है डायरेक्टली फाइल, मसल मोहब्बत काम होता है ये, इसमें इसमें इसम, इसमें इसम और खबर तो है ही नहीं ना, इसके बाद कोई इसम या तो नजर आता आपको, ठीक है बिल्कुल डायरेक्ट आ गया मसदर है, इसलिए मसदर की फॉर्म में आ रहा है जी, मतलब आई यकून मसदर मुअव्वल डायरेक्टली आ गया है एज फाइल, असा यकूनु खैरम, यकूनु फाइल है और खैरन इसकी हो जाएगी, मिन वला निसान, मिन निसान, असा यकुन, यकुन्ना खैरन मिनहुन्ना, हो सकता है कि वो हो बेहतर उनसे, उनसे। चल अब नेक्स्ट दो कौन करना चाहेंगे, सिस्टर फरिया और सिस्टर सीमा का हैंड अभी रेज हुआ है, या आप कुछ कहना चाह रही हैं, या पुराना है, सिस्टर सीमा कुछ कहना चाह रही है, पुराना हाथ है। अच्छा अभी नेक्स्ट कौन पढ़ना चाहेगा, दो कौन, दो पढ़ना चाहेंगे, जाफर अल मुदर्रिस कौन बनना चाहेगा सर, मैं इसमें सीमा बन गई, और दूसरा कौन बनना चाहेगा सर, हम पढ़ते हैं, मैं पढ़ता हूँ सर, भाइयों को बुला लें, चले भाई आ जाए, पहले दो भाइयों को कहता है, अगली बार आपकी ले लेंगे आपको, एक सर मैं पढ़ता हूँ, एक शफीक भाई और एक उनके साथ हाकिम भाई, हाकिम भाई अयास, उनकी बारी नहीं आती
हाकिम भाई पढ़ लें, हाकिम भाई नजर नहीं आ रहे, वो आमतौर पर जैसे ही उनसे बुलाएं वो चले जाते हैं, किधर हाकिम भाई? नहीं सर, नहीं तरपन रहते अभी जमात में। खोल दिया, खोल दिया। हाँ जी, जी सर, हुक्म किया जाए जनाब। आप जाफर, आप क्या बनना चाहते हैं? जाफर बनना चाहते हैं मुदर्रिस? जाफर ही सही है जी, जाफर बन जाए। चले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी। बला अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबू इलैह, क्यों नहीं मैं रजू करता हूँ अल्लाह से और तौबा करता हूँ और मुतवज्जे होता हूँ उसकी तरफ, पलटता हूँ उसकी तरफ, ठीक है, और पलटता हूँ उसकी तरफ जनाब। ठीक हो गया। अल मुदर्रिस में शफीक भाई। अल मुदर्रिस कौन सा दफ्तर का? या अयूब, अयूब अपने अपनी नोटबुक ले लो, युसल्लिमु लहुल दफ्तर, युसल्लिमु लहुल दफ्तर, वो अपने मतलब अपनी नोटबुक लेता है, देता है। देखिए ये या बता ना, युसल लहू के साथ सल्लमा लहू, तो किसी को कोई चीज देना यानी सपोर्ट कर देना उसके, युसल्लिमु लहू अद-दफ्तर, वो अपनी जो बुक होता है वो हवाले कर देता है उसके मुदर्रिस को, जो है सर वो किताब उसको नोटबुक उसके हवाले कर देते हैं। राका दाइफन फिन नहवी, मैं देखता हूँ कि मैं आपको कमजोर देख रहा हूँ नहू में। अच्छा, किसको देख रहे कमजोर आप? मतलब ये उसको देख रहे सर, अयूब को, हम सबको, ठीक है, अयूब को मतलब उस्ताद देख रहे हैं, मैं मतलब मैं आपको कमजोर देख रहा हूँ नहू में। अच्छा, यजिबु अलैका अन तज अन तज तहिदु, आपके लिए जरूरी है कि आप मेहनत करें, यानी यजिबु अलैका अन तज तहिदु, जब यजिबु आता है ना तो आम तो इसका जो है ना फाइल बाद में आ रहा होता है, यानी इस पर यानी वाजिब है, क्या चीज, मेहनत करना वाजिब तुम पर, मेहनत करना आप पर वाजिब है, यह जरूरी है। अन तजिदु क्या हुआ? फाइल हुआ यजिबु का। सर ये अन के साथ तज तहिदा होगा, अन तज तहिदा। हाँ, इंटरेस्टिंग, अलैका अन तज तहिदा जबर के साथ होना चाहिए, अनलेस कोई इसकी और रीजन है, कोई जबर के साथ होना चाहिए, हमारी बुक में पेश लिखा हुआ अन तज। ये ठीक बताया इन्होंने, मैंने भी इसीलिए हैंड रेज किया था, ये टाइपो है सर, तज तहिदा है, तज तहिदा है टाइपो, हैंड रेज हुआ थे किसी के, तीन हैंड रेज हुए हैं। नहीं सर, मैं ये कहना चाहती कि इसको इसकी जगह हम जैसे मजदर लगा देते हैं, यजीबु अलैका इश्तिहादु का, ऐसे भी कर सकते, ऐसे कर सकते हैं बिल्कुल, जहां पर भी मतलब रिप्लेस हो जाएगा, उसकी जगह रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि वो फाइल है तो इसलिए इश्तिहादु आएगा, इश्तिहादु का, इश्तिहादु का, बिल्कुल ठीक है, साथ का भी आएगा, अंत इश्तिहादु का जी। अयूब, अब जाफर अयूब बन गया, अयूब जी, अयूब इंशा अल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा, अल मुदर्रिस, अच्छा जी, अच्छा जी, इकरा आया आयाता या हामदु, पढ़े ये आयते ए हामद, ठीक है जनाब, शफीक भाई हामिद बन जाए आप, चले वो पढ़ना उन्होंने, ठीक है सर, मैं हामिद बन जाता हूं, बन जाए जी जी सिस्टर। सर ये मैं एक ये पीछे जो मुदर्रिस बोल रहे थे, अराका दईफन फी नहवी, ये वो समझने वाला है, आई थिंक दैट यू आर वीक, या मैं देखता हूं तुम्हें। अच्छा, आप मुझे बताइए, आप बताइए सिस्टर, नहीं आप बताइए सिस्टर, अनीस फातिमा बताएंगे और कोई नहीं बताएगा, अराका दईफन में क्या आपको दो मफूल भी नजर आ रहे हैं या एक? सर अंता और दईफ दो आ रहे हैं ना मफूल भी, अरा मैं देख आपको, तो ये आई थिंक में आएगा ना,
दो मफूल आएंगे तो माना अच्छा ट्रांसलेशन हम करते हैं ना, मैं देखता हूँ आपको ज़ईफ, तो फिर भी माना ये नहीं होता कि मैं आप मुझे ज़ईफ नजर आ रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं समझ रहा हूँ आप वीक हैं। जी राइट, तो गुड ऑब्जर्वेशन। यहाँ पर ये उस फॉर्म में आ रहा है, कौन सा था, अल कल्बिया। कल्बिया जी, राल कल्बिया। अल कल्बिया जी। हामिद। अच्छा सर, हामिद बादा इस्तआज़ा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के बाद यौमा तबियदु वुजूहुम व नस्वदु वुजूहुम फअम्मल्लज़ीना अस्वदत वुजूहुहुम अकफरतुम बादा ईमानिकुम फज़ूकुल अज़ाबा बिमा कुंतुम तकफुरून। यौमा तबियदु, जिस दिन चेहरे सफेद हो जाएंगे, नस्वदु वुजूहुन, और चेहरे काले हो जाएंगे, काले पड़ जाएंगे। फअम्मल्लज़ीना अस्वदतु, और जो लोग जिनके चेहरे काले होंगे, अस्वदत वुजूहुन, अकफरतुम बादा ईमानकुम, क्या तुमने कुफर किया ईमान लाने के बाद। फजूकुल अजाब, पस चखो अजाब, बिमा कुंतुम तकफुरून, जो तुम लोग कुफर करते थे। उसके सबब, उसके सबब। जी सर, अब इसमें से बहुत से वर्ड्स हैं जो अभी इस अल्लाह में शुरू हुए हैं। तबियदु मतलब जैसे सफेद हो जाना जी, वजून मुंह। ये तबियदु क्यों इस्तेमाल हुआ है, ता वाला क्यों इस्तेमाल हुआ है, यानी ये मुजारे है ना। जी तो सर, यब यदु मोनस होगा, क्या चीज मोनस है, नहीं जमा है, अच्छा जमा है, वजू जमा हो गया ना, जमा की वजह से ये मानस इस्तेमाल हुआ है। अच्छा चले, ठीक है वो इसी तरीके से तस्वदु हुआ। जी जी ठीक है, आगे वामल्लज़ीन अस्वदत, अब ये भी उसी में अस जब चेहरे, वो दिन जिस दिन चेहरे सफेद होंगे और स्याह होंगे, उस दिन क्या होगा। फअम्मल्लज़ीन, आगे चल। हाँ, जिन लोगों के चेहरे मतलब स्याह होंगे, इस वद्दत, वो जी जी वो जिन्होंने कुफर किया ईमान लाने के बाद, पस वो सब चखे अजाब, बीमा कुंतुम, बीमा, अब ये वो बीमा वही वाले से माँ जो माल मस्तरिया, जब तुम कुफर करते थे, जब ईमान लाने के बाद, जब जो मतलब जिस वजह से तुम, जिसकी वजह से या कुफर की वजह से आप अजाब चखें। आप सब लोग आगे, अच्छा आगे वामला जी, आगे पढ़ो सर, अभी है ना, आगे ये पढ़ लें इसको। जी सर, वामला जी ना अब यद्दत वुजूहुहुम फफी रहमतिल्लाहि हुम फीहा खालिदून, वअम्मल्लज़ीना अब और वो लोग जिनके चेहरे सफेद होंगे, वफी रहमतिन वो अल्लाह की रहमत में होंगे, हुम फीहा खालिदून और वो उसमें हमेशा रहेंगे। अच्छा, अब यहाँ देखे ना वअम्मल्लज़ीना के बाद फफी आया, फा आया जवाब में, नोट किया, लेकिन पहले वाले में नहीं आया था। फअम्मल्लज़ीना अस्वद्दत वुजूहुम, तो यहाँ पर बीच में क्या था, फयुकालु लहुम, यहाँ पे माजूफ है, यानी अंडरस्टूड है कि यहाँ मौजूद है, हमने बात की थी, ठीक हो गया। और अच्छा, अब नेक्स्ट, अरे एक क्वेश्चन है सर। जी जी क्वेश्चन,
सर ये तशरीह मतलब से बताइएगा सर, इसका क्या मतलब है कि एक ईमान लाने के बाद कुफर किया, इसका क्या मतलब है? यानी में कुछ लोग ईमान ले आते हैं लेकिन मरने से पहले वो कुफर को इख्तियार कर लेते हैं, तो उस उनके लिए बहुत सख्त अजाब है। वो ऐसे लोग होंगे जिनके चेहरे उस दिन स्याह होंगे जो ईमान लाने के बाद होंगे। देखिए बहुत बड़ी एक तो जिसको नसीब ही नहीं हुआ ईमान, उसकी वजूहत हो सकती हैं, उस तक पहुंचा नहीं या वो काफिर ही रहा। लेकिन एक है जो ईमान ले आया उसके बाद उसने इनकार किया, यहाँ बहुत सारे माने हो सकते हैं, कुफर किया, नाशुक्री की, या ऐसा काफिर बन गए। जो देखे गद्दार हो जाता है वो भी तो काफिर बन जाता है। इनकार का मतलब है ना, कुफर का मतलब इनकार, जैसे वो उसने अल्लाह की बात नहीं मानी। नहीं, यहाँ पर कुफर इनकार, इनकार अल्लाह का इनकार है, ईमान का इनकार है, ये दूसरा आम इनकार नहीं है। ये यानी मुर्तद जिसे कहते हैं हम, अल्लाह ना करे, मतलब जो जो दे, मुर्तद भी हो सकता है, मुनाफिकून भी हो सकता है यहाँ पे, और नाशुक्री वाला भी हो सकता है। जी सिस्टर फरिया। थैंक यू सर। जी सर, इसकी तफसीर में ये एक तो मुनाफिकीन मुराद लिए गए और एक यहूद मुराद लिए गए कि जो वो तौरात पे ईमान लाकर फिर बाद में उससे फिर गए थे, बार फिर जाते थे। जी जी, जी। वो भी थे जो बार और मुर्तदीन के बारे में भी है, तीन इसकी तशरीहात की गई जो लोग मुर्तद हो जाते हैं एक्चुअली, जैसे कि पहले हमने कहा ना कि इस्लाम लाकर फिर इस्लाम को छोड़ देते हैं किसी भी वजह से। एक्चुअली यहूद का मामूल था कि ताकि सारी बातें सुन लें, वो इस्लाम ले, फिर वापस कुफर में पलट जाते थे। अच्छा, आप कौन करना चाहेगा आखिरी हिस्सा? दो और जो है लोग कौन करना चाहेंगे? Anybody? हाथ खड़ा करें प्लीज, पार्टिसिपेट करें। सिस्टर सीमा, और उनके साथ कौन पढ़ना चाहेगा? सर मैं कर लेती हूँ। बुशरा। चलिए बुशरा आप कीजिए। चले अलमुदर्रिस बन जाए आप, या जो भी, एक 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 करके करते जाए। अलमुदर्रिस इकरल हदीसा या अयूब, ए अयूब हदीस पढ़ो। अयूब पढ़िए। सिस्टर सीमा। सिस्टर सीमा अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए। यस सर, मेरा कुछ ये यहाँ से गड़बड़ हो गया था। मैं पढ़ती हूँ। अय्यूब अनिस बिन मालिक रजी अल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नहु नहा। सर अगर नहा है तो फिर इसमें खड़ा जबर क्यों नहीं है? ये दोनों तरह से लिखा जा सकता है, खड़े जबर से भी लिख सकते हैं और ऐसे भी, दोनों लिखने का फर्क है, सिर्फ किताबत का डिफरेंस। अरब ऐसे ही लिखते हैं, ये खड़ा जबर हमारे यहाँ ही होता है, उनके यहाँ नहीं होता। खड़े से उल्टे सीधे सब हमारे यहाँ होते हैं, ये सब हमारे यहाँ होते हैं। अच्छा, अनबे इस समरती अनस बिन मालिक रजी अल्लाहु अन्हु से ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक उन्होंने मना, बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया फलों की तिजारत से, हत्ता यहाँ तक के यब्दुवा सलाहुहा के उसके जो ऐब हैं वो जाहिर हो जाएं। तो सर यहाँ पे यह हत्ता, जी सर नहीं समझ आई मुझे, हत्ता यब्दुवा सलाहुहा। हाँ जी, के फलों को जब तक मत बेचो यहाँ तक कि जब तक उनका ऐब वाजा ना कर दो। ये सलाहुआ का मतलब ऐब तो नहीं हुआ ना, बेऐबी नजर नहीं। सलाहुआ कहते हैं किसी चीज को जो ठीक होना। अच्छा अच्छा अच्छा, उसकी
उनको ना बेचो यहाँ तक कि वो ठीक ना हो जाए, यानी उसकी उसकी परफेक्टनेस नजर आ जाए, परफेक्टनेस जो है मतलब वो बिल्कुल ठीक है ये चीज नजर आ जाए। हाँ मतलब ये है कि पकने पकने से पहले ना बेचो, मतलब ये हुआ कि जब तक वो इस हालत में ना हो कि उनको वो पक जाए, पक जाए वो आगे आएगा वैसे, लेकिन सूटेबल ना हो जाए, यानी उस इस हालत में ना हो कि उनको, यानी उनको इस हालत में ना बेचो तो, कि जी जी फिर सर सर ये फिर ये यज हुआ क्या आएगा, ये फिर वो सुर्खी में यज हुआ ये होता है जब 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 चीज पक करना पीली सुर्खी या रेड हो जाए, सुर्ख हो जाए या दर्द हो जाए, राइट। तो वो कहा खजूर के बारे में आगे, एक पहले जनरल एक जनरल स्टेटमेंट है कि फ्रूट उस वक्त तक ना बेचो जब तक उसकी करेक्ट होना जाहिर ना हो जाए कि वो फल आप पक यानी कच्चा फल ना दो, यानी क्या पता उससे पहले वो गिर के यानी इस हालत में कि वो सूटेबल इस हालत में हो सौदा कर सके, उसका उसका असल कीमत ही तब मिलेगी। और पहले एक्चुअली ये यहाँ पे बहुत ज्यादा होता है हमारे यहाँ, आई डोंट नो जिनको पता है एग्रीकल्चर को, पहली बार हमने सही ठीक है सर, यानी फल किसी फल को मत बेचो यहाँ तक कि वो पूरी तरह पक ना जाए, इस तरह से हम इसकी ट्रांसलेशन करेंगे, पक ना जाए कह सकते हैं, बल्कि चूंकि यहाँ पकना मुरादी सलाह का मतलब है उसका अच्छा होना, उसका करेक्ट, यानी वो पूरी तरह नहीं, वो बीमार नहीं है, वो अंडर राइप, सिर्फ राइप नहीं है ना, मुझे उसको पता चल जाए इसका साइज क्या है, इसका प्रोबेबली टेस्ट क्या है, कि जब उसकी मार्केट वैल्यू बन जाए तब उसको बेचा जाए, यानी उसकी बेएबी नजर आ जाए, तैयार हो गया फल, तैयार ना हो जाए। हम यहाँ इसको क्योंकि ये अलवान और युग के मायनों में आए ना, तो फिर हम कहेंगे कि उसकी बेएबी नजर आ जाए। बेएबी कैसे नजर आ जाए, उसकी ना नजर, उसकी बेएबी वाजी नजर, बेएबी वाजा हो जाए ना, यब्दु वाजा हो जाए उसकी बेएबी, कि उसके अंदर कोई नहीं, हत्ता यब्दु यानी उस वक्त तक ना बेचे जब तक कि वो उसकी सहीनेस नजर ना आ जाए कि वो सही है, मतलब उसको बजाय ये कहने की उसमें, मैं समझ गया मतलब आपको, वही है कोई हो जाएगा ना सर, बेएबी का मतलब है कि वो सही है जब उसमें कोई ऐब नहीं है, तो इज द सेम थिंग, इट इज बेटर जो लिखा हुआ वो ये लिखा हुआ है कि जब उसकी पता चल जाए कि वो उसके साइज उसका राइपनेस उसको तैयार हो गया, ये तैयार होने से पहले ना बेचो उसको, ठीक है सर। सिस्टर फरिया कुछ ऐड करना चाहिए, सिस्टर रानी जी जी बताइए सर। यहाँ पे हत्ता के बाद क्योंकि अन महजूफ होता है तो इसमें यब्दूबा आया है, यब्दू के वजह से बाद में बदा यब्दू होता है ना, तो इसमें ये यब्दूबा जबर इसलिए आया है कि यहाँ पे ये मनसूब हुआ है क्योंकि हत्ता के बाद एक अन महजूफ होता है। वो अनन नखले और उसके बारे में खजूर के लिए बारे में, हत्ता यहाँ उसको मत बेचो यहाँ तक के यजहुआ के उसकी जो वो भी पूरी तरह पक ना जाए, शुरू ये कहेंगे सर यहाँ तक कि उसका जो जो स्टेट है वो पीला पीला और रेड होने के दरमियान होना, जब राइप होना, जब तक कि वो राइप ना हो जाए, यहाँ पे राइप होगा सर। आगे लिखा हुआ वकीला व मा यजहु, आगे कहा गया जी सर, हाँ ये इन्होंने खुद बताया, कीला कहा गया वमा यजहुवा और क्या है यजहुवा, काला यहम्मारू कि या तो वो पूरी तरह सुर्ख हो जाए और यस्फारू या जर्द हो, सफारू जर्द हो, राइट। सिस्टर फरिया का हैंड खड़ा हुआ जा रही है जी सर, इसमें वो जो तर्जमा वगैरह हो रहा था तो इसका तर्जमा जो पढ़ा गया वो इस तरह से है कि सलाह का वो तर्जमा करते हैं दुरुस्तगी और सफाई सुथराई, तो बेअबी कहना ठीक है यहाँ पे ना, यहाँ तक कि उसकी बेअबी जाहिर ना हो जाए, यानी कि वो ठीक है ना, विदाउट एनी डिफेक्ट है ना। और उसके बाद यज हुआ जो है उसका वैसे अपना मतलब होता है निखर जाना, तो यहाँ पे मुराद है जर्दी और सुर्खी मायल हो जाना, क्योंकि खजूर का निखरना वो कहते हैं कि फिर जो आगे एक्सप्लेन किया है कि वो यहमार हो जाए और यस्फार हो जाए ना, तो ये लेकिन जहा यजहू का अपना मीनिंग तो यही होता है ना, निखर जाना किसी चीज का, जी निखर जाने के मायने इस्तेमाल होता है राइपनेस के लिए, तो अच्छा जब फल के लिए इस्तेमाल होते हैं जी, तो फिर स्पेसिफिकली जाहिर है कि फल जब पूरा पक जाता है,
तो जरूरी नहीं है कि सारे फल लाल हों या पीले हों, बट कुछ ना कुछ उनमें जाता है। तो यूजली इट इज टुवर्ड्स येलो, आई डोंट थिंक ऑलवेज ऐसे होता है, लेकिन इन केस ऑफ नखल इसके ये वो पीले वाली भी होती है खजूरे जो पीली होकर भी आती हैं। हाँ ये जी। और कुछ रेड से मुराद वो जो डार्क रेड टाइप होता है जी, ब्राउन टाइप। और सर ये जो मा यजहु है ना एंड में, इसको यजहु बना पड़े ना, इसके ऊपर जबर नहीं लगी, पेश जबर नहीं लगी हुई, लेकिन हत्ता की वजह से वो यजहु बन जाएगा, लेकिन माँ के बाद वो यजहु ही रहेगा, इस पे एक्चुअली जज़्म आती है करके, ये तो आ यजहु की तरह ना। जी जी जी। आपके साथ कौन पढ़ रहे थे? डॉक्टर बुशरा। अल-मुराक़िब आखिरी सेंटेंस आप पढ़ लीजिए। यदखुलुल मुराकिबु, निगरान दाखिल होता है, अल मुराकिब, फी मक्तबी साअतुन वुजिदत अम्सा फिल मुसल्ली फिल मुसल्ला बादम मंतहत सलातु जुहर। मुराकिब कहते हैं फी मक्तबी साअतुन वुजिदत, क्लास में, मक्तबी मेरे ऑफिस में, फिर मक्तबी मेरे ऑफिस में, साअतुन वुजिदत अम्सा फिल मुसल्लाबाद। पहले सर इतना करें आप, फिर मक्तबी साअतुन, ये पूरा एक सेंटेंस है ना, ये जिस तरह के एक जुमला इस्मिया होता है, तो कैसे इसको करेंगे ट्रांसलेट? फी मक्तबी साअतुन, मेरे ऑफिस में एक घड़ी, मेरे ऑफिस में घड़ी है, वुजिदत अम्सा अम्सी सी वुजिदत, सर अम्सी क्यों हो जाएगा? अम्सी ठीक है, ये होता ही अम्सी है हमेशा। ठीक है सर। वुजिदत अम्सी फिल मुसल्ला बादा मंतहत सलातु जुहर, जुहर की नमाज के बाद, वुजिदत से शुरू किया ना, वजदा यजिदु वुजिदा वुजिदत, तो क्या माना हुआ? वजदा का माना क्या होता है सर? वजदा होता है उसके उसने पाया, उसने पाया लिया, अच्छा ढूंढ लिया। सो तो और वजह यहाँ पर वो पाई गई, वो चीज यानी वो क्या चीज पाई गई? घड़ी, घड़ी पाई गई। कब पाई गई? अम्स, कल गुजरे हुआ कल। कहाँ पे? फिल मुसल्ला, नमाज की जगह पे। किस वक्त? बाद अमा इंतहत सलातु जोहरी, जोहर की नमाज खत्म होने के बाद। हाँ यानी ये अब माजी में बात हो रही है, मेरे ऑफिस में एक घड़ी पाई गई कल नमाज जोहर के नमाज की जगह पर, जोहर की नमाज खत्म होने के बाद। फमन फुकिदत, अच्छा, फमन फुकिदत साअतुहु फल यत्तसिल बी बादा मा यंतही तहिद दर्सु, जिसकी भी वो घड़ी हो वो आकर ले ले इस दर्स के बाद। ये फुकिदत का क्या माना हुआ? फकदा यफकिदु, क्या होता है माना? फकदा यफकिदु, कोई चीज गुम जाना, ठीक है, लॉस्ट। फमन फुकिदत सातु, जिसकी भी गुम गई हो, जिसकी भी गुम गई हो, जिसकी घड़ी गुम गई हो वो आकर ले ले उसको चाहिए खत्म होने के बाद। फल यतसिल को कैसे तर्जमा करेंगे? फल यतसिल, बस चाहिए कि वो क्या करे? यतसिल का माना सबक खत्म होने के बाद। फल यतसिल भी मुझे मिले, मुझसे मिले, मुझे मेरे से वो बात करे, मेरे से वो कनेक्ट हो, यानी मुझे या तो मेरे से रابطہ करे,
رابطہ کرے ہاں کب رابطہ کرے درس ختم ہونے کے بعد درس ختم ماشاء اللہ ایکسلنٹ اب یہ بتائیے جب ماں جی سوری بتائیں یہ جو ماں انتہا ہے اور ماں ہی کیا یہ مال مصدریا نہیں ہے جی سر دونوں ہے تو ماں انتہا کی جگہ پر کیا مصدر لگ سکتا ہے انتہا کا مصدر کیا ہوتا ہے انتہا تو پھر یہاں پر میں اس کو کیسے پڑھ سکتا ہوں ماں انتہا کی جگہ پہ میں کیا پڑھوں گا بعد انتہائی صلاۃ الظہری بعد انتہائی اس کے بعد ہوگا ماں ینتہی کی جگہ پر کیا آئے گا سیم کیسے کیسے پڑھیں گے فل یتصل بی بعد ماں ماں ینتہی کی جگہ پہ اس کا مصدر لگائیں کیا بنے گا مصدر انتہا فل یتصل بی بعد انتہا درسی کریکٹ جزاک اللہ خیر عجب ان یہاں پہ یہ بھی ہے نا کہ یہ من شرطی ہے اس لیے یہ وہ بھی ہوئے ہوئے فل یتصل ہو گیا یہ مجھے جو ہے فمن فقدت جی جی فل یہ فل اس لیے آیا کہ یہاں پر یتصل جو ہے یہ طلب تو شرط بھی ہے نا سر ہاں اور یہاں یہ من شرط کے طور پہ بھی آتا ہے جب طلب ہو یا جب لگنا ضروری ہے ٹھیک ہے نا فل یا تصل تو پس چاہیے تو عجب ان الاسئلۃ الاتیہ کون جواب دے گا لمن تنفتح نافذۃ الفصل لما لم ہاں کیا وجہ ہے کہ نہیں کھلی کھڑکی کیا وجہ ہے جی لما لا تنتفح نافذۃ الفصل کون بتائے گا ہاتھ کھڑا کر کے کس کی باری ہے نیم کال کریں گے سر ستاج نسات کریں بتائیں کیا وجہ ہے سر لما لا تنتفح نافذۃ الفصل لا تنفتح فقدی وجہ مزلاجہا نہیں سمجھ رہی ٹھیک ہے میں پوری تو سمجھا نہیں دوبارہ سے بولیں لا تنفتح فقدی وجہ مزلاجہا لا تنفتح فقدی جی ریس فاطمہ سسٹر آپ کیا اس کا کریں کیسے کریں گے پوچھنا چاہ رہی تھی کیسے ہوگا اس کا لی انا مزلا جہا ایوے جا صرف لی انا ہا کہہ سکتے لی انا ہا مزلا ایوے جا مزلا جا لی انا ہا ضرور آئے گا لی انا نہیں آئے گا ہا کی جگہ پہ مزلا جا لی انا مزلا جا لی انا اس کی خبر ایوے جا جا سر اس میں کیا لی انا مزلا جا ایوے جا جا لی انا مزلاجا جو ہے وہ اسم ہو جائے گا لی انا کا اور ایوے جا جن جو ہے وہ خبر ہو جائے گی لی انا کی کیونکہ اس کا اس کی وہ ٹوٹی ٹیڑھی ہو گئی فقد اے وجہ مزلاجہا نہیں ہوگا وجہ مزلاج ہوا جی سسٹر فریہ جی سر وہ مصدر اس کی خبر میں لگ رہا تھا نا تو
अभी जो सर किया था वो है ना कि वो इस तरह से मैंने तो ये लिखा हुआ कि इन्ना ला तन पते हु लिअन्ना मिसला जहा कदे वज्जा, तो फा नहीं लगाएंगे क्योंकि अभी हम उस तरह से बात करें, तो हम कह रहे हैं कि लिअन्ना मिसला जहा कदे वज्जा, तो मेरे ख्याल से कैसे ठीक कितना भी फेल नहीं लगाया हाँ मैंने तो नहीं कहा क्योंकि मैंने पहले नाफ़ज़ा यूज नहीं किया ना, तो मैं अब कर रही हूँ यानी मिज़लाज मैंने यूज नहीं किया, मैं अब कह रही हूँ कि ली अन्ना मिज़लाज कदे अवज्जा, ये भी क्या क्योंकि कुंडी उसकी टेढ़ी हो गई थी इस तरह से ली अन्ना मिज़लाज कदे अवज्जा कदे अवज्जा कदे अवज्जा, ये भी ठीक है ली अन्ना कद ए वज्जा इज्लाजहा कद ए वज्जा। नेक्स्ट लम गज़िब अहमदु अला लिमा, सॉरी ये लम नहीं, लिमा गज़िब अहमदु अला जाफर गज़िब अहमदु बिसखरियती मिन जाफर, फिर से गज़िब अहमदु ऐसे भी हो सकता है अन्ना जाफरन सखरा मिनहु, अब जो सेंटेंस यहाँ पे यूज उसी को यूज करने की कोशिश करें ना, लकद अगज़बा नी जाफर था ना, अच्छा तो लियन्ना अगज़बा किसने किसको किया, अगज़बा जाफर ने अहमद को, अहमद को किया क्या उसको किया सर, जाफर ने अहमद को गुस्सा दिलाया राइट, सो लकद अगज़बा जाफर उन किसको किया उसने अहमद बिसुखरियति ही मिनहु, एक तो ऐसा बन जाएगा ठीक है जिस। नेक्स्ट माजा युकारु लिल्लज़ीना अस्वद्दु वुजूहुहुम यौमल क़ियामा, जी शफीक भाई माजा युकारु लिल्लज़ीना अस्वद्दु वुजूहुहुम यौमल क़ियामा, उनसे क्या कहा जाएगा जिनके चेहरे स्याह होंगे, अकफरतुम बादा ईमानिकुम, शफीक भाई आप कुछ आप कह रहे हैं इसको जवाब दे रहे हैं, नहीं नहीं ये वाला जो है यौमा तबयद्दु वजूह व तस्वद्दु वजूह फअम्मल्लज़ीना इस्वद्दत वजूहुम, उनको क्या कहा जाएगा बाज़ा यकूलु लिल्लज़ीना तस्वद्दु यौमल क़ियामा, जिसे सर गज़ाला आप करना चाह रही हैं, जी सर मैं करता हूं, मैं करता हूं, आप करें शफीक भाई सर, युकालु लहुम अकफरतुम बादा ईमानेकुम फजूकु फजूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफुरून, ठीक है सही है। नेक्स्ट आइना वुजिदत सातु व मता, सर अब मैं कर देती हूँ, आप कर लीजिए, आइना वुजिदत कहाँ पर पाई गई, वुजिदत वुजिदत सातु फी मुस फिल मुसल्ला बादा इंतहाई इंतहाई सलात ज़ुहर, ठीक है बादा इंतहाई सलात ज़ुहर ज़ुहरी, अच्छा नेक्स्ट नंबर टू मिन अवाबिल फेल असलासी इफ अला जीदत फी हमज़तु कबल अल्फाई व दुईफत ला या तिहाज अल बाबू फिल अलवान वल अयू, तो ये जो फाला में जो फा आइन लाम सलासी मुजरद होते हैं उसमें से पहले हमजा ऐड कर दें और आखिरी लाम को डबल कर दें तो इफ अल्लाह बन जाता है, ये वाला जो बाब है या फिल अलवान वल अयू यानी कलर्स के लिए और डिफेक्ट्स के लिए इस्तेमाल होगा, व मिनहा बाबू इफ आला यानी ये माजी है जीदत फी हमज़तुन कबल अल्फाई व अल्फुन बाद अल आइन,
और ऐन कलमे के बाद अलिफ, व दुइफतिल लामु और लाम कलमा डबल, व याती फिल अलवान और ये सिर्फ कलर्स के लिए इस्तेमाल होता है, ये डेफिनेशन थी। इस्तखरिज मिन दर्स अफ़ाल वारिदती मिन हाज़ैन अलबाबैन, तो हम कर चुके हैं तअम्मुल अलमिसाल सुम्मा हातिल मुज़ारे वल मस्दर व इस्म अलफ़ाइल मिन अलअफ़ाल अलआतिया। अच्छा अब बारी बारी जिनके नाम मैं बोलता जाऊँ आते हैं। सिस्टर सीमा रिजवान बताइए, एह मर्रा यह मर्रु एह मिरारुन मुह मरुन। अच्छा नेक्स्ट, इसके बाद दूसरा करूं? नहीं नेक्स्ट करने दे सिस्टर गजाला। जी सर जी इब यज़ा यब यज़ु इब ये इब यीज़ाज़ु और इसके लास्ट तो इसमें फाइल होगा मुबियाज़ुन मुबियाज़ुन। ठीक मुबियाज़ुन। अच्छा नेक्स्ट कर्नल याज सर, कर्नल याज सर इस वद्दा सर इस वद्दा यस वद्दु इस विदादुन मुस वद्दुन। गुड नेक्स्ट भी करते हैं इखदर्रा यखदर्रु इखजरारुन मुखजरुन। माशाल्लाह आखिरी भी कर दें ए वज्जा या वज्जु इविजाजुन मुवज्जुन। माशाल्लाह तो क्या माना इवजा का? टेढ़ापन टेढ़ापन मतलब वो टेढ़ा हुआ। इख दर्रा का क्या माना? इफ इख दर्रा खजर खजरा जो होता है वो सब हुआ ग्रीन हुआ वो सब्ज हुआ। इस वद्दा वो स्याह हुआ क्या हुआ। इब यद्दा वो सफेद हुआ। इस फर्रा वो पीला हुआ जर्द पीला ठीक है पीला जर्द हुआ। एह मर्रा वो सुर्ख हुआ। माशाल्लाह एक्सेलेंट। تعمل المثال ثم هات المزارع والمصدر واسم الفاعل من الفعلين الآتيين اچھا اسفار اسفار اسفرار مسفار کون کرے گا نیکسٹ سسٹر نورین برکی ہیں ہمارے ساتھ آج جی جی سر جی احمار یحمار احمرارن محمارن ماشاءاللہ نیکسٹ بھی کر دیں ادھام یدھام ادھیمام مدھام کیا معنی ادھام کا سر یہ سیاہی مائل جو گرین سبز ہوتا ہے ہاں دیکھ کتنے لینگویج بہت سر یہ سورہ رحمان میں آتا ہے نا مدھام متان मतलब ये ऐसा ग्रीन है जो कि ब्लैक की तरह ब्लैकिश ग्रीन डल नहीं करना चाहता पहले डार्क ग्रीन प्रोबेबली जो जो कश्मीर गया उसने देखा प्रोबेबली। और एहमारा का सिस्टर नौरीन जी जी सर ये सुर्ख जो वो सुर्ख हुआ जी सर तो माने दोनों के एक ही होते हैं चाहे वो एह मर्रा हो या एह मार्रा हो दोनों का एक ही माना है यानी वो सुर्ख हुआ। उस्कुर बाबा कुल्ली फेलिन मिम्मा याती पद्दा अब आप बताएंगे ये कौन सा पैटर्न है इफ अल्लाह है या इफ आला। तो नेक्स्ट इसके बारे में हबीबुर रहमान इस वद्दा कौन सा फेल है किसका पैटर्न कैसा है ये इफ अल्लाह
इफल्ला नेक्स्ट, और नेक्स्ट बता इश्तद्दा। इश्तद्दा इफ्ताला, माशाल्लाह आपने चेक कर लिया, ये इफ इफ्ताला नहीं इफ्ताला, यानी ये बाप इफ्तिआल से है, परफेक्ट। अगला भी कर दे, इहमारा इफ़ाल इफ़ाल, नाम पे डबल इफ़ाला जी, इफ़ाल। इसका वैसे मजारे क्या होगा इफ़ाला का, मजारे कह रहा सॉरी, इसका मस्दर क्या होगा इफ़ाला? इफ़लालुन नहीं नहीं, इफ़ीलालुन, इफ़ीलालुन सॉरी, इफ़ीलालुन जी। जबकि इहमरा का क्या था? इहमिरारुन, राइट, इसमें एक या आ जाएगी। अच्छा नेक्स्ट भी करते हैं, इधाम, ये कौन सा है? इधाम इफाल, और मस्दर क्या होगा? इफ नहीं, इधामा का बताया, मस्दर बताते हैं, इधामा इधामतुन इधिमामुन इफ़ीलालुन। नेक्स्ट इब्यद्दा, इब्यद्दा इफ़अल्लाह, राइट, और इसका क्या होगा मस्दर? इब्हिदादुन, इफ़ीलालुन के वजन पे इब्हिदादुन, इब्हिदादुन। और आखिरी आखिरी भी कर दे, इश्तक्का, इश्तक्का इफ़ताला, और इसका मस्दर होगा इश्तिकाकुन, इश्तिकाकुन। हाँ जी, ये लेकिन ये वाला इफ ना आपने, इफ़ताला, चलें गुड। नेक्स्ट किसकी बारी है सिस्टर सारा? इनशक्का, सिस्टर सारा हैं? सिस्टर सारा सिस्टर सारा मौजूद? जी सर, सॉरी, इनशक्का सर, ये इनशक्का, ये इन इन आला पे चार पांच माइक खुले ना प्लीज, माइक बंद कर सर, ये इन फाला पे होगा जी, इन फाला। और इनशक्का का मस्तर क्या बनेगा? इसका क्या मस्तर, इन फाला का मस्तर क्या बनता है? इन फियालुन, इन शक्का का क्या बनेगा? इन शिकाकुन। अच्छा इन फद्दा, इन फद्दा तो ये भी इन फिया, ये भी इसी पे इफ़ाला पे ये जी। और ये वजह जो है ये होगा इफ़ाला पे, इफ़अल्ला वजह इफ़अल्ला, ठीक हो गया। नेक्स्ट तामल नाम से जी जी सर, ये इन फद्दा, फद्दा का क्या मीनिंग होगा? इन फद्दा का इन्फिदादुन का माना होता है, ये मेरा ख्याल होता है भाग जाना, भाग गए, वो चले गए, भाग जाना मतलब जैसे होता है ना अलग अलग हो जाना, भाग जाना जी। अच्छा सर एक और मैं ये जो आप कह रहे थे कि इहमर्रा जो है, इहमर्रा और इहमारा जो है ये दोनों के दोनों वो सुर्ख हुआ वाले मीनिंग में है, लेकिन अगर हम ये पीछे हदीस से भी इसको टैली करें कि
जो खजूरों के लिए यहमारू और यस्फारू के वर्ड इस्तेमाल हुए हैं, और जैसे इधाम का वर्ड है इधाम डार्क ग्रीन, तो ये इस्फारू और एहमारू में भी कहीं डार्क होने का तो एहतमाल नहीं है? Probably this refers to the darker side of that color, darkest shade of the color. क्योंकि खजूर भी जब बहुत सुर्ख हो जाती है, मतलब it's darkest red, it's not red. Brownish red जब हो जाती है तो उसको कहते हैं खजूर तैयार होगी. और इसी तरह येलो भी जब होती है तो येलो नहीं होती है, वो तकरीबन ऑरेंजिश येलो जब होती है तो कहते हैं कि वो तैयार हो गई है. Do you think इसमें इन वाले में डार्क का कॉन्सेप्ट होगा? इस फारून तो पहली बात तो ये यहाँ हदीस में ये मुराद नहीं है कि पूरी तरह पक जाए, ये तो है ही नहीं, बल्कि तब तब बेचना भी सही नहीं है. जब पूरा पक जाता है तो उसका लाइफ साइकिल कम रह जाता है. इससे मुराद है जब व्हेन इट इज अबाउट टू टर्न, एज इट इज टर्निंग रेड, एज इट इज इन द प्रोसेस ऑफ टर्निंग येलो, बस वो हर हालत में डार्कर साइड पे होती है ना, इट्स ऑन द डार्कर साइड ऑलवेज. हाँ, लेकिन डार्कर है, लेकिन मुराद ये है कि फुल डार्क बात नहीं हो रही, इट इज मूविंग टूवर्ड, आप समझ, पीलापन आ गया ऊपर, रेडिश आ गया. तो डार्क से मुराद यानी वो नहीं है. बाकी इधाम उन स्पेशल है, इधामा का स्पेशल माना है कि इट इज अच्छा सही है ठीक है, इट इज नॉट लाइक एक दरा भी तो है ना, एक दरा इज टर्न ग्रीन. जी बिल्कुल, दैट डार्क ग्रीन, सही, बिल्कुल सही सर, डार्क ग्रीन. तो हम बात करते हैं तामल अल अमसला तिल आतिया दिबाब इफ अल्लाह. अभी हमारे पास टाइम है थोड़ा सारा तो कर लेते हैं. नेक्स्ट कौन है? सिस्टर नौरीन बरकी के बाद सिस्टर राहिला उब्लीक लिसनर. तो मैं क्वेश्चन ही पूछता हूँ सिस्टर राहिला से. सिस्टर हिना ए ताराकल तो ये भी आज लिसनर थे. हिना की तबीयत ठीक नहीं थी. ठीक, तबीयत ठीक नहीं थी, ओके. अच्छा तो फिर दोबारा शुरू करते हैं शफीक भाई से. ए ताराका ए ताराकल खशबू लकड़ी जल गई वस्वद्दो और काली हो गई, और वो काली हो गई. इस वा इस वद्दा ठीक हो गया, वो काली हो गई. और नेक्स्ट इसके बाद दो दो करते जाएं, आएगा अगला भी कर दें साहब. गसल तो सोबल वसीखा बिसाबूने फव्यदो. मैंने गंदा कपड़ा धोया साबुन के साथ, बस वो सफेद हो गया. राइट. मैंने क्या इसमें बताना क्या है, इसमें कहां पर है फेल जो इफ अला? यस सर. सर इसमें जो मैं बताऊं, अब आप बताएं इफ अला के पैटर्न. अब यदो ही है सर. अब यदो बोलेंगे इब यदा. इब यदा. इब यदा. इब यदा जी सर. ठीक है. अच्छा नेक्स्ट सिस्टर फरिया, नेक्स्ट दो आप कर दें जी. कदिस फर्रते अस्नानुका या बुनैया अला तस्ताकु. ए बेटे, छोटे प्यारे से बेटे, तुम्हारे दांत येलो हो गए हैं, पीले हो गए हैं, क्या तुम मिसवाक नहीं करते? तो इसमें इस फर्रत जो है ये अस्नान की वजह से मोनस फेल इस्तेमाल हुआ है. इस फर्रा जो हमने भी पढ़ा, इस फर्रा यस्फरु इस्फिरारन से. और इसमें अस्नान जो है वो दांत की जमा है. अस्नानु का मरकब इजाफे की सूरत में या बुनैया इस्म तस्खीर है. अला तस्ताकू, अब ये है सीन वाव काफ मादे से है. इस्ताका यस्ताकू ये बाबे इफ्तिआल से है. तो इसका मतलब है ब्रश करना, हम कहते हैं वैसे मिसवाक से ही निकला हुआ, मिसवाक करना. मस्तर क्या होता बनेगा? इस्तिआल से इस्ताकुन. वाओ या में चेंज हो रही है ना.
इसको ऐसे याद करें इख्तारा से, इख्तारा यख्तारू जी, इख्तारा यख्तारू इख्तियारों इस्तियाकों। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद है तखदरुल अशजारु फिर रबिया। तो इसमें ये इफ अल्लाह से ही आया है जो बाब है इखदर्रा यखदर्रु इख्तिरारुन, यानी सब्ज हो जाते हैं दरख्त मौसम बहार में। तो अशजार, अशजार की वजह से तखदर्रु आया है, मोनस का सीधा इस्तेमाल हुआ है क्योंकि जब हम मुकसर है, और रबी जो है वो मौसम बहार को कहते हैं। زرد ہو گیا اس کا چہرہ خوف سے، یہ اسفرہ یسفرو افعلہ کے وزن پر ہے، اس میں رنگ پہ رنگ بتا رہے ہیں کہ سرخ ہو گیا، خود سے سرخ ہو گیا، سوری زرد ہو گیا چہرہ اس کا خوف سے، ماضی آ گیا، ہلا پڑ گیا۔ ٹھیک، اور نیکسٹ ڈاکٹر رکشندہ کر لیں۔ چلیں جی سر، آپ کرنا چاہیں گے؟ غضب المدرس فاحمرت وجنتاه، استاد وجنتاه وجنتاه فاحمرت وجنتاه وجنتاه جی وجنتا ہو، کیا معنی غضب المدرس؟ تو مدرس غصہ ہوا، غصے سے سرخ ہو گیا، اور غصے سے سرخ ہو کے وجنتا ہو، کیا سرخ ہو گئے اس کے چہرہ؟ وجنتان کہتے ہیں، مطلب دو ہو گئے نا، اس کی چیکس خدن، اچھا اس کی جو کیا کہتے ہیں چیکس کو، گال دونوں گال، یہ وجنتان تھا، دو وجنتان، تو نون گر گیا، رخسار، اچھا ٹھیک ہے، سوری میں نے کیا کہہ دیا تھا، اچھا رخسار ہوتا ہے، استاد غصے میں آیا اور اس کی گالیں سرخ ہو گئی، کس کی؟ استاد کی۔ جی سسٹر فریہ، آپ کہنا چاہ رہی کچھ؟ جی سر، وہ میں بتا رہی تھی کہ خط جو ہے وہ پورے گال کو کہتے ہیں نا، اور وجنتن جو ہے وہ گال کے اوپر والے حصے کو جو ابھرا ہوا تھا اس کو کہتے ہیں، تو یہ تمارین میں وہ ایکسپلین بھی کریں گے کہ وہ جو ایپل آف دا چیک ہوتا ہے نا، یہ وہ ہے، یعنی جو ٹاپ پہ آئس کے نیچے جو حصہ ہوتا ہے نا گال کا، یہ اس کو وجنتن کہتے ہیں، اور دو گال وجنات وجنتانی، عربی کی کیا بات، ہر چیز کی پورے گال کو کہتے ہیں نا خدن، ویسے تو ہمیں اس سے ہی پتہ ہے نا، خد کا ہی پتہ ہے، تو یہ بھی اس کی انہوں نے الگ سے اس کی ڈیفینیشن کی ہوئی ہے کہ وجنتن گال کا وہ حصہ ہوتا ہے جو اوپر والا ابھرا ہوا حصہ ہوتا ہے نا، تو اس کو وہ کہتے ہیں مرتفع کا، انہوں نے لفظ یوز کیا ہوا نا ارتفا کا، جو ابھر جاتا ہے، تو ایپل آف دا چیک جس کو ہم کہتے ہیں نا، راؤنڈ والا حصہ ہی ہوا۔ تو یہ فاہ مرد کیوں آیا ہے؟ جی کون بتا رہا ہے؟ جسم کے وہ اعضاء جو جوڑے جوڑے صورت میں ہے نا، وہ ہے سر۔ اگلا میں کر لوں، میں میرا مائک اٹک گیا۔ آپ اس کے بعد آپ آخری والا آپ کر دیں۔ اقلی حاضر سمکدہ حتی تخمرہ، فرائے کرو اس فش کو یہاں تک کہ وہ ریڈ ہو جائے۔ اخرجہ من المقلاتی،
निकाल लो उसको फ्राइंग पैन में से, फौरा मेरा रिहा, फौरन उसका रेड होना, ये वो फौरन रेड हो जाएगी, मतलब है फौरन उसके लाल होते ही फौरन निकाल लो। अखरीजा मिन मिन मिनल मिकला मिकलाती फौरी अहमरारी इमरारी से फौरी इसके बाद के वो रेड होते ही उसके रेड होते ही उसके रेड होते ही उसको निकाल लो नहीं तो जल जाएगी। तो यहाँ पर भी वो इहमर्रा यहमर्रू आया हुआ है, इहमरार मजदर भी आ गया और उसका वो भी आ गया। करेक्ट, दोनों चीजें आज तक हम आज हम यहाँ तक कंप्लीट करते हैं इंशाल्लाह। तो नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो के हम अगला लेसन भी स्टार्ट कर लेंगे। अभी हम कोई किसी का क्वेश्चन कमेंट तो नहीं, कैन वी क्लोज फॉर द डे? सर ये इकली का मतलब है फ्राई करो। एग्जैक्टली, इसका फेल क्या है बताइए? कला यकली, हमने पढ़ा था कहीं पे अंडा फ्राई करना, याद किसी बुक में आया था, ये बुक वन में सर, बुक वन में आ गया था सर, बुक वन में आया था। तो फ्राई करने के माने में कर मिकलातुन और मिकलातुन जिसमें फ्राई, वो आला जिसमें फ्राई की, मिफ आल उनके वजन पर है मिकलातुन, और जिस आले में और शवा शवा यश्वी भी होता है ना, वो उसको करना इस्तेमाल आ रहे हैं, ये क्यों है, ये मंसूब क्यों है? सर ज़र्फ आ रहा है, ये ज़र्फ आ रहा है, ठीक है, ज़र्फ की वजह। अच्छा, यहाँ पर आज कंप्लीट करते हैं अपना दर्स। तो अंटिल नेक्स्ट टाइम, सब बीमारों के लिए दुआ कर लीजिए, और बहुत फर्क पड़ता है दुआओं से, अल्हम्दुलिल्लाह एवरीबॉडी इज गेटिंग बेटर, पीपल आई नो, अल्लाह ताला सबको सेहत दे। सर आपकी मदर इन लॉ कैसी हैं? माशाल्लाह, वो आज उनको हॉस्पिटल से घर उन्होंने कहा है कि वो भेज देंगे, तो मुझे मेरा ख्याल है अब तक शायद जा चुकी हूँ, बस वो खाती पीती है, दुआ करें कि वो कुछ खाएं, उनको एनजी ट्यूब लगाई हुई है उन्होंने, तो ये हम सब उस एज पे आ रहे हैं, तो सबसे रिक्वेस्ट ये है कि आप फिजिकली फिट रखें। तो अल्लाह ताला हम सबको सेहत वाली लंबी जिंदगी दे, ईमान के साथ और के साथ, और हमारे जो है ना सारे पिछले गुनाह जो इधर ही धुल जाए, तो अगले जहान में हम जो है बिल्कुल के साथ जाए। हमारे इस रिक्वेस्ट को जज़ाकअल्लाह खैरा। सुभानकअल्लाहु व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तग़फिरुक व नतूबु इलैक। जज़ाकअल्लाह खैरा।